कि आशा ने बैग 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 कब कब देंगे जी है जो वहाँ का जफर जावेद जमीन साहब है जफर अहसन साहब हैं उनमें उगले दिए बैग जमीन साहब السلام علیکم تمام لوگوں سے درخواست کی جاتی ہے کہ مسجد کے پہلے فلور پر جو لوگ نیچے ہوں وہ تشریف لے آئیں پروگرام شروع ہوا چاہتا ہے میں بہت احترام کے ساتھ امیر جماعت سے سعد اللہ حسینی صاحب نائب امیر جماعت امین الحسن صاحب پروفیسر سید مسعود صاحب اور اشتیاق احمد ذلی صاحب سے درخواست کروں گا کہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں اشرف جمال ندوی صاحب مولانا جلال الدین انصر عمری صاحب تشریف لا چکے ہیں وہ ابھی چند منٹ میں یہاں انشاءاللہ ہمارے بیچ میں موجود ہوں گے میں قاری محفوظ صاحب محفوظ الرحمان ندوی صاحب سے درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام مجید سے پروگرام کا آغاز کریں محفوظ صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياماً
رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ رَبَّنَا إِنَّكَ مَنْ تُدْخِلِ النَّارَ فَقَدْ أَخْزَيْتَهُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارٍ رَبَّنَا إِنَّنَا سَمِعْنَا مُنَادِيًا يُنَادِي لِلْإِيمَانِ أَنْ آمِنُوا بِرَبِّكُمْ فَآمَنَّا رَبَّنَا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَكَفِّرْ عَنَّا سَيِّئَاتِنَا وَتَوَفَّنَا مَعَ الْأَبْرَارِ رَبَّنَا وَآتِنَا مَا وَعَدتَّنَا عَلَى رُسُلِكَ وَلَا تُخْزِنَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّكَ لَا تُخْلِفُ الْمِيعَادَ صدق الله العظيم. ترجمہ: زمین اور آسمانوں کی پیدائش میں اور رات اور دن کے باری باری سے آنے میں ان ہوش مند لوگوں کے لیے بہت نشانیاں ہیں جو اٹھتے بیٹھتے اور لیٹتے ہر حال میں خدا کو یاد کرتے ہیں اور زمین اور آسمانوں کی ساخت میں غور و فکر کرتے ہیں. وہ بے اختیار بول اٹھتے ہیں: پروردگار، یہ سب کچھ تو نے فضول اور بے مقصد نہیں بنایا ہے، تو پاک ہے اس سے کہ عبث کام کرے، بس اے رب ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے. تو نے جسے دوزخ میں ڈالا اسے در حقیقت بڑی ذلت و رسوائی میں ڈال دیا، اور پھر ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہوگا. مالک، ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا جو ایمان کی طرف بلاتا تھا اور کہتا تھا کہ اپنے رب کو مانو، ہم نے اس کی دعوت قبول کر لی، بس اے ہمارے آقا جو قصور ہم سے ہوئے ہیں ان سے درگزر فرما، جو برائیاں ہم میں ہیں انہیں دور کر دے، اور ہمارا خاتمہ نیک لوگوں کے ساتھ کر. جو وعدے تو نے اپنے رسولوں کے ذریعے سے کیے ہیں ان کو ہمارے ساتھ پورا کر، اور قیامت کے دن ہمیں رسوائی میں نہ ڈال، بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف کرنے والا نہیں ہے. وما توفیقی الا بالله. مولانا جلال الدین انصر عمری صاحب تشریف لا چکے ہیں، میں بہت احترام کے ساتھ درخواست کروں گا کہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں.
بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم صدر ادارہ مولانا سید جلال الدین عمری صاحب امیر جماعت اسلامی ہند سید سعادت اللہ حسینی صاحب نائب امیر جماعت جناب اس امین الحسن صاحب کلیدی خطیب پروفیسر سید مسعود صاحب دیگر مقررین مہمانان گرامی رفقاء و اسکالرس خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کا دن میرے لیے انتہائی اہم ہے اور میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سجدہ شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہمیں اس بات کی توفیق دی کہ ہم زندگی کے لمحات میں سے جو اسی کے دیے ہوئے تھے تھوڑا سا وقت اس کتاب مقدس کو سمجھنے میں خرچ کریں جس کا ہر حرف صداقت پر مبنی ہے اور جس پر عمل پیرا ہونے میں ہی ہماری دائمی اور اخروی نجات وابستہ ہے۔ ادارے کے ایک رکن کی حیثیت سے ان اکابرین کو خوش آمدید کہنے کا فریضہ ادا کرنے کا موقع ملا ہے جن کی عملی اور علمی قداوری کے سامنے ہر بالا قدی ہیچ ہے۔ میں خود اپنی اور ادارے کی جانب سے تمام مہمانان مقررین خصوصاً ڈاکٹر جاوید جمیل صاحب، پروفیسر ظفر احسن صاحب، طارق منیر صاحب لندن، جائزہ رودہ کینیڈا، یحییٰ شائق امریکہ، عشرت انصاری امریکہ اور دوسرے بہت سارے مہمانان مقررین جو اس وقت یہاں موجود نہیں ہیں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ میں اس لحاظ سے بھی ان لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ ان لوگوں نے بہت ہی مختصر سے وقفے پہ ہماری درخواست کو قبول کیا اور نہ صرف یہ کہ اس پروگرام کے لیے انہوں نے اپنا مقالہ تیار کیا بلکہ خود بنفیس تشریف لے آئے۔ میری خوشی کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ سیمینار میں وہ شخصیتیں موجود ہیں جنہوں نے اپنی عمر کا بیشتر حصہ کلام اللہ پر تدبر و تفکر کرنے میں صرف کیا اور اخلاقی حدود سے آزاد جدید سائنس کو ان قدروں کا پابند کرنے کا منصوبہ بنایا اور قرآن کی روشنی میں سائنسی نصاب کے اثر نو تدوین کرنے کا بیڑا اٹھایا ہے۔ محترم حضرات، کانفرنس کے موضوع پر گفتگو کرنے سے قبل مناسب ہوگا کہ میں ادارے کا مختصر سا تعارف آپ کے سامنے پیش کروں کیونکہ آج کی تقریب میں ادارے کے شناسہ افراد کے علاوہ بے شمار نئے لوگ بھی مستفید ہو رہے ہیں۔ ادارے کا قیام 1949 میں عصری اہمیت کے حامل موضوعات پر قرآن و سنت کی روشنی میں تحقیق و تصنیف کے لیے عمل میں آیا۔ 1981 سے یہ ادارہ ایک خود مختار ادارے کی حیثیت سے اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے۔ ادارے کے سرپرستوں میں صاحب تلخیص تفہیم القرآن مولانا سعید الدین صلاحی رحمۃ اللہ علیہ، ہندی مترجم قرآن مولانا محمد فاروق خان صاحب کا نام نامی خاص طور پہ قابل ذکر ہے، مگر امر واقعہ یہ ہے کہ اس کے استحکام، احیاء اور ترقی میں اصل کردار موجودہ صدر مولانا سید جلال الدین عمری صاحب کا ہے جنہوں نے اپنی زندگی کا پورا وقت صرف ادارے کی بقا اس کی ارتقاء میں صرف کیا ہے۔ دیگر بزرگوں میں جو لوگ قابل ذکر ہیں اور جنہوں نے ادارے کی پوری طرح سرپرستی کی ہے اس میں ڈاکٹر فضل الرحمان فریدی صاحب، عبدالحق انصاری صاحب، ڈاکٹر صفدر سلطان صاحب اصلاحی صاحب جنہوں نے اپنی توانائی ادارے کے لیے ترقی میں صرف کی۔ اپنے مختصر سے سفر میں اپنے تربیتی پروگرام کے ذریعے نے ادارے نے چند نام اور محققین پیدا کیے ہیں جن میں چند قابل ذکر مولانا سلطان احمد اصلاحی صاحب، مولانا محمد سعود عالم قاسمی صاحب، پروفیسر حمید نسیم رفیع آبادی، پروفیسر اسرار احمد خان، ڈاکٹر رضی الاسلام ندوی اور ججیس کریمی قابل ذکر ہیں۔ ادارے نے عصر حاضر کے اہم موضوعات پر تحقیقی تصانیف شائع کی ہیں۔ ادارے کے کارکنان کے تصانیف ادارے کی عمارت میں لائبریری میں ڈسپلے پر رکھی ہوئی ہیں۔ ادارے کا سہ ماہی مجلہ تحقیقات اسلامی ابتدا سے ہی اعلیٰ تحقیقی مطالعے شائع کرتا رہا ہے اور اس کے مشتملات پر ایک ایم فل اور پی ایچ ڈی کے 9 مقالے لکھے جا چکے ہیں۔ ادارے نے حالیہ دنوں میں نئے ویژن اور مشن کے ساتھ اپنی سرگرمیوں میں توسیع کرتے ہوئے علماء اور دانشوروں سے مشترک مقاصد میں تعاون اور اشتراک کے لیے رابطہ تحقیقات اسلامی کے نام سے ایک فورم تشکیل دیا ہے۔ حضرات، ادارے کے اس مختصر سے تعارف کے بعد اس سیمینار کے اصل موضوع کے بارے میں چند باتیں کوشش گزار کرنا چاہوں گا۔ خالق کائنات نے اپنی کتاب میں جگہ جگہ تدبر و تفکر کرنے کا حکم دیا ہے۔ کائنات کی تخلیق، ارض و سما کی پیدائش، زمین پر زندگی کے آثار، انسانوں کے تخلیقی مراحل، یہ چند و اشارے ہیں جن پر تدبر و تفکر کے نتیجے میں مسلم سائنسدانوں کی جماعت پیدا ہوئی جنہوں نے قرآن حکیم کو سرچشمہ ہدایت اور الٹیمیٹ ٹروتھ مان کر علم کے مختلف شعبوں میں وہ کارہائے نمایاں انجام دیے جن کی مثال ملنا مشکل ہے۔ یورپ کی نشت ثانیہ، اسپین میں سائنسی انقلاب اسی پرانی غور و فکر کا نتیجہ تھی۔ اس دور کے مسلم سائنسدانوں نے ان میں خصوصاً الخوارزمی، الزہروی، ابن حیان، ابن خلدون، ابن رشد قابل ذکر ہیں۔
कायनात को, साइंस को कायनात के असरार और रमूज और अशिया की हकीकतों को मालूम करने का ज़रिया समझा और गौर फिक्र के नतीजे में रब कायनात की मारफत तक जा पहुँचे, जिसकी तरफ कुरान करीम को नायत करीमा में वाज इशारा किया गया है, जिसकी तिलावत अभी आपके सामने की गई है। इन्ना फी खल्क़ समावात वल अर्ध वाख्तिलाफिल लैल वन नहार लआयात लिउलिल अल्बाब, ज़मीन व आसमान की तख्लीक़ और रात और दिन की आमद आने और जाने में गौर फिक्र करने वालों के लिए कुरान मजीद ने अहले अक्ल कहा है और अहले अक्ल की वजाहत भी कर दी है। ये वो लोग हैं जो न सिर्फ ही की गौर करते हैं बल्कि खड़े और बैठे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करते हैं और पुकार उठते हैं, क्या मेरे रब तू पाक है इस बात से कि कोई अबस करे, बस हमें अज़ाब जहन्नम से निजात दे। उस अब्दी हकीकत तक रब कायनात की मारफत तक जा पहुँचते हैं और जज़ा व सज़ा का तसव्वुर उनके सामने वाज़ेह अंदाज़ में आ जाता है और ये पुकार उठते हैं कि हमें जहन्नम के अज़ाब से निजात दे। ना सिर्फ मुस्लिम बल्कि बाज़ नामवर ईसाई और यहूदी साइंसदान साइंसदानों ने इस हकीकत का एतराफ़ किया कि अपनी तमाम तरवसतों के बावजूद साइंस रूहानियत के बगैर इंसानी मसाइल का हल पेश करने से लाचार है। और इस फीलिंग, इस एहसास की तर्जुमानी इकबाल के शेर में बखूबी होती है कि जिसने सूरज के शुआओं को गिरफ्तार किया, ज़िंदगी की शब तारीख से हर कर न सका, वाला सितारों की गुजरगाहों का अपने अफकार की दुनिया में सफ़र कर न सका। खुदा बेजारी और इलाहादी साइंस का तसव्वुर चंद नीम साइंसदानों जिनकी वाबस्तगी किसी मादी फलसफे ज़िंदगी से रही है, ना कि साइंस से, और यूरोप में साइंस और मजहब के नाम पर होने वाले टकराव की देन थी, जिसके नतीजे में तसव्वुर आम हो गया कि साइंस और मजहब बल्फाज दिग्र किताबुल्लाह के बीच बोध और टकराव है। यह एक अमर वाक़ा है कि जब तक साइंसी तहकीक कलामुल्लाह की दी हुई हिदायात के जेर असर रही, उस वक्त तक होने वाले इंकशाफात और तहकीक़ात ने और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट दुनिया के लिए रहमत साबित हुए और उसके नतायज में सशक्ति इंसानियत के जख्मों पर मरहम रखने का काम किया। लेकिन यूरोप में मजहब बेजारी और चर्च के रवैये ने साइंसी तहकीकात को इखलाकी क़ुयूद हुदूद से कर दिया और मादा परस्ती का ऐसा रुझान परवान चढ़ा जिसके सबब न सिर्फ इंसानी बरदरी बल्कि कुर्रा अर्ज़ उस पर रहने वाली हर मखलूक बेशुमार मसायल से दो चार हो गई, जिनमें चंद काबिल ज़िक्र केमिकल एंड बायोलॉजिकल वारफेयर, पॉल्यूशन, ग्लोबल वार्मिंग, किराए की कोख, ह्यूमन क्लोनिंग, ट्रांसप्लांट ऑफ ऑर्गन्स काबिल ज़िक्र हैं। और ख़ुद कुरान ने जगह जगह इन मसाइल की तरफ इशारा किया है कि खुश्की और तरी में फसाद बरपा हो गया है और इंसानों के अपने हाथों की कमाई का नतीजा है। आज जबकि साइंसी तहकीकात अपनी बुलंदियों पर जा पहुँची है और हम एक निज़ाम शमसी से निकल कर मल्टीवर्स के दायरे में दाखिल हो चुके हैं, ज़रूरत बात इस बात की है कि अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक आफाक व अनफुस पर गौर करें और न सिर्फ गौर करें और रब करीम की मारफत हासिल करें और साइंसी तहकीकात को इखलाकी हदूद का पाबंद करें और उस निसाब को या सरेनौ तदवीन की जाए। और दूसरी तरफ कुरान करीम को नायत मुबारक को इसमें जगह जगह तदब्बुर तफक्कुर की दावत की गई, जिसमें इंसान की तख्लीक, इस कायनात के बनाने और दूसरे तमाम चीज़ों की तरफ वाज़ेह इशारे हैं, उसकी रोशनी में चाहे उन्हें नक्तार समावात वलद जिसमें ज़मीन और आसमान की हदूद की बात की गई है, आसमान के फट पड़ने का जिक्र किया गया है, वज़ समाव शक्क़त या क़ुर्ब क़यामत, आसमान के रंगत वरतन का ध्यान कहकर उसकी तरफ रहनुमाई की गई है, उन सब पर गौर करें और उसकी रोशनी में हम वो काम करें, वो तहकीकात सामने ले आएँ, वो एडवांसमेंट हों जो इस सकती हुई इंसानियत को ज़ख्मों पर मरहम रखने का काम कर सकें। मैं अब मज़ीद आपका वक्त ना लेकर इस बात के लिए माजरत खा हूँ कि अपने महदूद वसायल के बावजूद इदारे ने जो भी इंतज़ाम आपके लिए किया है उसमें कोई कमी बेशी हो तो उसके लिए मैं पेशगी आपसे माजरत चाहता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि सेमिनार में होने वाले मबाहिस के मुस्बत नतायज बरामद हों, उसके नतीजे में मुस्तकबिल में वो चीज़ें सामने आएँ जो न सिर्फ किताबुल्लाह की तरवीज, उसके अशात, उसकी सरबुलंदी का ज़रिया बने बल्कि इंसानियत के लिए रहमत साबित हों। मैं बसद एहतराम सदर इदारा मौलाना सैयद जलालुद्दीन उमरी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताह का ऐलान करें, इफ्तिताही कलमात पेश करें।
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم محترم جناب سید صاحب اللہ حسینی صاحب امیر جماعت اسلامی ہیں, برادر محترم امیر حسن صاحب نائب امیر جماعت اسلامی ہیں, اور شرکائے سیمینار, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ادارہ تحقیق ایک جانا پہچانا نام ہے, ہندوستان ہی میں نہیں بلکہ دیگر ممالک میں بھی اس کی علمی کاوشوں کی وجہ سے جانا جاتا ہے اور اس کا تعارف موجود ہے. ادارہ کازاد رجسٹرڈ سوسائٹی کے تحت قائم ہے, جو اتر پردیش سوسائٹی ایکٹ کے تحت کام کر رہا ہے. یہاں تحقیق کا کام بھی ہوتا ہے, ترجمے کا کام بھی ہو رہا ہے, تصنیفی تربیت بھی ہو رہی ہے, اور بڑی وسیع لائبریری بھی ہے, اور جس میں عربی, فارسی, اردو, انگریزی کتابوں کا بہت بڑا ذخیرہ ہے. یہ لائبریری ایسی ہے کہ یہاں سے خود یہاں کے رفقا بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں اور یونیورسٹی کے ریسرچ اسکالر بھی اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ اب وہ بڑی لائبریریوں میں اس کا شمار ہو سکتا ہے. ادارہ تحقیق کی طرف سے اب تک 5 درجن کتابیں مختلف علمی موضوعات پر سامنے آ چکی ہیں, جن میں سے بہت سی کتابوں کے تراجم بھی ہوئے ہیں. ادارے کی کتابوں کے ترجمے کا سلسلہ چل رہا ہے, اور ادھر قریب میں اس کی طرف خصوصی توجہ ہوئی ہے, اور تعاون کرنے والے حضرات اس کا تعاون بھی کر رہے ہیں. تصنیفی تربیت کا ایک کورس ہے, 2 سال کا ہے, عام طور پر دینی اداروں میں افتاء وغیرہ کا کورس ہوتا ہے, اور یونیورسٹیوں میں
रिसर्च के सिलसिले में कुछ कोर्स होता है, लेकिन यहाँ दीनी तालीम और तरबियत के लिए ये 2 साल का कोर्स रखा गया है। ये अपनी नौयत का मुनफरिद केस है और अल्हम्दुलिल्लाह इससे अब तक 60 से ज़्यादा अफराद फ़ायदा उठा चुके हैं। इसमें यूनिवर्सिटियों से मुतालिक तलबा भी हैं और मदारिस से मुतालिक तलबा भी हैं। इदारे की तसनीफात इदारा खुद ही पहले शाया करता था, लेकिन बाज़ ज़रूरियात के तहत ये फैसला किया गया है मरकज़ी मकतब इस्लामी पब्लिशर्स से उसकी किताबें शाया हों। अल्हम्दुलिल्लाह वो शाया हो रही हैं। इदारे की एक बड़ी इल्मी खिदमत तहक़ीक़ात इस्लामी का इजरा है और अल्हम्दुलिल्लाह ये अपने 40 साल पूरे कर चुका है। और इस तवील अरसे में एक भी शुमारे का लागा नहीं हुआ कि ये नहीं हुआ कि भाई ये शुमारा नहीं निकल सकता, 2 शुमारी एक जा कर लिए जाएँ, 3 शुमारी एक जा कर लिए जाएँ, साल भर की शुमारी एक जा कर लिए जाएँ, ऐसा नहीं हुआ। और उर्दू रसायल में ये पहला रिसाला है जो इंटरनेट पर आया और दुनिया उसकी तरफ मुतवज्जेह हुई। इस मुजल्ले के मज़ामीन के सिलसिले में अब तक हिंदुस्तान और पाकिस्तान में 8 एमफिल हो चुके हैं। इसमें सुल्तान अहमद इस्लाही साहब, हज़रत इस्लाम नदवी साहब और शाह जिसका नाम भी शामिल है। अब बहरहाल उसे एक रिसाला जिस वक्त निकला था उस वक्त पाकिस्तान के एक मोतबर रिसाले ने लिखा कि ये बर्रे सगीर का इस्लामियात पर सबसे मुस्तनद रिसाला है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस रिसाले के वजूद में आने के बाद बात और रसायल भी आए सामने और तकरीबन उसी पैटर्न पर वो भी काम कर रहे हैं। इसलिए अब मेरा ख़्याल है ये कहना मुश्किल है कि ये हिंदू पाक का मुनफरिद रिसाला इस पहलू से है। जिस वक्त उसका इजरा हुआ था उस वक्त इसका तासुर का इजहार हुआ था। अब मैं जो मौजू है कुरान साइंस से मुताले उस पर अपनी अलारत और मसरूफियात के बावजूद मैंने 2-4 सत्रें लिख ली हैं, वही आपके सामने पेश कर रहा हूँ। शुरुआत मोहतरम ये कहने में कोई तकल्लुफ की बात नहीं है बल्कि एक वाक़े का इजहार है कि साइंस इस साजिश का मौजू नहीं है। इसलिए इस मौजू पर उसकी गुजारिशात इल्मी नौयत की नहीं होगी बल्कि उनकी नौयत उमूमी होगी। मौजूदा साइंस इफादी नुक्ते नज़र से की हामिल है, वो इस पहलू से कायनात का मुताला करती
और उससे फ़ायदा उठाती है और इन कायनात का मुताला करती है और उससे फ़ायदा उठाती है। आज उसकी कोशिशों से कि सम्राट भी हमारे सामने है, उसने बहुत सी आसानियाँ और सहूलतें फराहम की हैं। इंसान जिस मेहनत और मशक्क़त इंसान को मेहनत और मशक्क़त की जगह आसान ज़िंदगी गुजार रहा है, जिन कामों में दिन और घंटे सर्फ होते थे वो मिनटों में पूरे हो रहे हैं। आमद और रफ्त और नशोशात के ज़राए आसान और जूद रसा हो गए हैं, ज़मीन की तनावें खिंच गए हैं, जोग्राफियाई फ़र्क मिटता जा रहा है और पूरी दुनिया जैसा कि कहा जाता है ग्लोबल विलेज में तब्दील हो चुकी है। पुराने ज़माने में जिस तरह एक गांव के हालात से मसाइल से हर शख्स वाकिफ होता था, आज यही नौीयत पूरी दुनिया की है। ये सारी कोशिशें और कामयाबियाँ गुज़श्ता साइंसदानों ख़ास तौर पर मुस्लिम साइंसदानों की कोशिशों का तसल्सुल है। पहले से कोशिशें चली आ रही थी, अब उसमें इजाफा हुआ है, लेकिन इसका एतराफ़ कम ही होता है। मैं ये तो नहीं कहता जिसका एतराफ़ नहीं हो रहा है, लेकिन कम हो रहा है। मौजूदा साइंस का गलत रुख ये है कि ये सियासी कश्मकश का हिस्सा बन गई है। यानी साइंस अपने दायरे से हटकर सियासी मैदान में आ गई है, सियासी कश्मकश का हिस्सा बन गई है। इसके ज़रिए कौमों ख़ासतौर पर वो कौमें जो तरक्की याफ्ता कहलाई जाती हैं, उनके दरमियान मुहाज़रे का माहौल पैदा हो गया है। वो उसे एक दूसरे को पर तसल्लुत और गलबा हासिल करने के लिए इस्तेमाल कर रही है। इस वक्त साइंस की गैर मामूली कुव्वत एटमी हथियार बनाने में सफल हो रही है। ज़ाहिर है ये नौ इंसानी की खिदमत नहीं है। अगर ये हथियार सारे के सारे इस्तेमाल किए जाएँ तो नौए इंसानी की का खात्मा हो जाए और खुदा की इस वसी ज़मीन पर किसी जानदार के रहने का किसकी जानदार के रहने जानदार भी रहने के काबिल ना रह जाए। इस्लाम इस कायनात के हिस्से से देखता है कि ये खुद ब खुद वजूद में नहीं आए, बल्कि अल्लाह ताला ने जो तमाम ताकतों का सरचश्मा है उसने पैदा किया है। यहाँ के मखलूकात हत्ता के जमादात और नबातात भी उसकी वजूद की शहादत दे रही हैं। खुद इंसान के तकलीफ मादरे रहम में उसके मुख्तलिफ राय से गुजरना, आलम वजूद में उसका आना और फिर उसके अंदर गैर मामूली सलाहियतों का पाया जाना और फिर उसकी हर मरहले में उसकी ज़रूरियात की तकमील, ये सब चीज़ें
खुदा के वजूद की गवाही दे रही हैं। उसी तरह कुरान मजीद हमें बताता है कि वो आसमानी किताबों और आसमानी किताबों का भी जिक्र करता है जो मुख्तलिफ अनवार में नाजिल हुई, लेकिन वो ज़ाते बारी के वजूद और उसके खातिर मुतलक होने की गवाही दे रही है। अगर आप 5,000 साल या 7,000 साल की तारीख देखें तो जितने अंबिया आए सब कह रहे हैं, हर दौर में आए कि खुदा है और उसके बगैर ये कायनात नहीं चल सकती। इस्लाम के नज़दीक कायनात का मुताला इस रुख से होना चाहिए कि वो इंसान को अल्लाह ताला तक पहुँचाए, वो आशार कायनात पर गौर करने की बार बार तरगीब देता है। अभी मैं भी उसी आयत का जिक्र करूँगा, नफ़ी ख़ल्क़ समावात वल-अर्ज़ वख़्तिलाफ़ लैल वन्नहार लआयातिन लिउलिल अल्बाब। आसमान और ज़मीन की तख़लीक़ में, रात और दिन के आने जाने में उलुल अल्बाब यानी दानिशमंदों के लिए निशानियाँ हैं, बड़ी निशानियाँ हैं। उसके नज़दीक दानिशमंद कौन है उसके बारे में बताया उसने, जो इस कायनात के मुताले के बाद पुकार उठते ही रब्बना मा खलक़्ता हाज़ा बातिना, ऐ अल्लाह ये बेमकसद दुनिया नहीं है, खुद ब खुद वजूद में आ गई हो और चल रही हो ऐसा नहीं है। साफ मालूम होता है कि किसी मकसद पे धरती पैदा हुई है। तो कुरान का मुतालबा ये है कि आदमी इस तरह कायनात को देखे कि पुकार उठे रब्बना मा खलक़्ता हाज़ा बातिना। इससे होगा ये कि साइंस को सही रुख मिलेगा, मिल सकता है। साइंस का मकसद इंसान की खिदमत है, खुद साइंसदान ये कहते हैं कि इंसान की खिदमत के लिए है। इस्लाम ने खिदमत खल्क को इबादत करार दिया है और बिला इम्तियाज बनी नौ इंसान की खिदमत की तालीम दी है। एक हदीस में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल-खल्क़ या अल्लाह, अहब्बुल खल्क़ इलल्लाहि मन अहसना इलैहि। आप ज़रा इस पर सोचिए कि ये तसव्वुर आज भी कहीं पाया जाता है। कहा आपने कि अल्लाह के बंदे खुदा का कुंबा है। आप बड़ा गौर कीजिए इस पर, अल्लाह के बंदे खुदा का कुंबा है, उसके कुंबे के अफराद हैं जो फैले हुए हैं। मेरा ख्याल है आज की दुनिया यहाँ तक नहीं पहुँची कि ये सब खुदा का कुंबा है। तो अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा पसंदीदा वो शख्स है जो उसके कुंबे की खिदमत करे। मैं बार बार कहता हूँ कि ये इतना बुलंद तसव्वुर शायद ही किसी दूसरी जगह मिले और मौजूदा दौर में वहाँ तक नहीं पहुँचा है। एक और हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ज़मीन वालों पर रहमत से अल्लाह ताला की रहमत हासिल होती है। आपने फरमाया, अर्रहमून यरहमहुर रहमान, इरहमू मन फिल अर्ज़ यरहमुकुम मन फिस समा। रहम करने वालों पर खुदाए रहमान रहम करता है, लिहाजा तुम ज़मीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला दोनों पर रहम करेगा। यहाँ से बहुत से हजरात वो होंगे जिनका अरबी मदारिस से ताल्लुक़ होगा, उनको जब सनद दी जाती है तो उसमें यह हदीस शामिल होती है कि उनको इंसानों के साथ क्या सुलूक करना है, कि रहम रहम करो। इसके साथ इस्लाम ये चाहता है कि नौ इंसानी की खिदमत बेगरज हो।
उसमें आज के हालात में जैसा है, इस खिदमत के पीछे ज़ाती कौमी या सियासी अगराज शामिल है। आज सारी खिदमत है उसके पीछे यही अगराज शामिल है। तो कुरान का मंशा ये है कि खिदमत हो लेकिन इसमें ज़ाती या कौमी या सियासी अगराज शामिल ना हो। एक जगह कहा गया कि अल्लाह के रास्ते में खर्च किया जाए, उसके साथ फरमाया गया الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله ثم لا يرجعون ما انفقوا منا ولا اثر لهم اجرهم عند ربهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها اذى. आप गौर करेंगे कि मौजूदा पस मंजर में इसकी कितनी बड़ी मानवियत है। इस आयत का मतलब ये है कि खिदमत खल्क में कोई गरज शामिल ना हो, जिसके साथ सुलूक किया जाए उससे किसी किस्म का फ़ायदा ना उठाया जाए या उस पर एहसान न जताया जाए। एहसान की वजह से खिदमत का अमल बेनतीजा हो जाता है। और इससे आगे कहा किसी फ़र्द या गुरुओं की मदद न हो सके तो हमदर्दी का इजहार करो, उसे जलील ना करो। इस हमदर्दी का इशार इससे बेहतर है कि आदमी कुछ देकर उसे शर्मिंदा करे। तो मेरे दोस्तों और साथियों, मौजूदा पस मंज़र में आप देखें तो हमें कुरान मजीद ने मुताले साइंस के लिए कुछ रहनुमाई ज़रूर फराहम की है। बारहा एक गैर साइंसदान आदमी के ये मुंतशिर ख्यालात हैं। इस समा खराशी के लिए मैं आपसे माजरत चाहता हूँ, अल्लाह ताला कबूल करे। व आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मौलाना मोहतरम की इस कीमती गुफ्तगू के बाद मैं बिना किसी ताखीर के आज के मेहमान खुसूसी और नायब अमीर जमात एस अमीन हसन साहब से दरख्वास्त करूँगा कि तशरीफ़ लाएँ और अपने कीमती ख्याल का इजहार करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन والصلاه والسلام على رسوله الامين وعلى اله واصحابه اجمعين الى يوم الدين. قال الله تعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنريهم اياتنا في الافاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم الخير سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. گراں قدر مولانا سید جلال الدین عمری صاحب ادارے کے ذمہ دار اور سابق امیر جماعت اسلامی ہند، محترم سید سعادت اللہ حسینی صاحب امیر جماعت اسلامی ہند ڈائس پر تشریف فرما ज़िम्मेदारान, आज के इस इल्मी सेमिनार में शरीक उलमाए इकराम, साइंसदान हजरात, दानिशवरों, तलबा और नौजवान दोस्तों, ये मेरे लिए बड़ी सआदत की बात है कि इस मुअक्कर इदारे के एक इल्मी सेमिनार में शिरकत का मौका मिला। आज का मौजू है कुरान और साइंस, कोहेरेंस एंड इनकम्पैटिबिलिटीज़, यानी कुरान और साइंस में मुताबिकत कहाँ तक है और अदम मुताबिकत कहाँ है। इस मौजू पर इंशाल्लाह दो दिन तक हमारे उलमा, दानिश्वर और साइंटिस्ट हजरात हमें अपनी कीमती आरा से
अपने बेहतरीन ओपिनियन से हमारे इल्म में इजाफा करेंगे। हो सकता है कि बाज़ मौके पर हमारा नुक्ते नज़र भी बदले और हमारा पूरा परसेप्शन चेंज हो सके कुरान को पढ़ने का, इसकी भी तवक्को है। तो आज कुरान और साइंस के मौजू पर मुख्तलिफ़ मकामात में, बिलखुसूस वेस्टर्न कंट्रीज़ में तो बहुत से प्रोग्राम और सेमिनार्स होते हैं, लेकिन हमारे यहाँ इसकी रिवायत कम है। ये एक बहुत बोल्ड स्टेप है, क्योंकि अपेरेंटली यानी ज़ाहिरी तौर पर दीनदार तबके में ये ख्याल है कि दीन और साइंस दोनों मुताबिकत नहीं रखते, दोनों 180 डिग्रीज में चलते हैं। और साफ कहा जाता है कि साइंस और कुरान दोनों में मुताबिकत नहीं होती है। इस पस मंज़र में इस इदारे की तरफ से ये फ़ैसला बड़ा बोल्ड फ़ैसला है, काबिल मुबारकबाद हैं ज़िम्मेदारान इस पर सोचना और इसे मौजू बनाना। और उलमा और दानिशवरों का काम है कि गौर फिक्र करें, इख्तलाफात करें, और इख्तलाफात इल्म के बढ़ने का भी ज़रिया होता है। साइंस जिस चीज़ को कहते हैं मेरे नज़दीक वो दो चीज़ों का नाम है, मैं दोनों को कुरान के हवाले से आपके सामने कुछ आयतों के हवाले से बताऊँगा। नंबर एक ये है कि कायनात का मुताला, मुशाहदा है कायनात, इससे जो कुछ अक्स किया जाता है, हासिल होता है, उस नतीजे को हम साइंस कहते हैं। और आज सारी दुनिया हमारे सामने जो जगमगा रही है, इलेक्ट्रिसिटी है, इंजन्स चल रहे हैं, गाड़ियां चल रही हैं, कंप्यूटर चल रहा है, ये सब वो नतायज हैं जो कायनात में गौर फिक्र करने के नतीजे में और उसके सरबस्ता राजों को दरियाफ्त करने के नतीजे में जो यूनिवर्स के फोर्सेस हैं उस पर इंसान ने कुव्वत हासिल की, दस्तरस हासिल की, उसे ज़ेर किया और उसे इस्तेमाल में ले आया, ये नतीजा है। और दूसरा ये है कि जब साइंस हम कहते हैं तो साइंस एक मुताले का तरीक़े का नाम है, जिसे हम साइंटिफिक मेथड कहते हैं, साइंटिफिक एटीट्यूड कहते हैं, साइंटिफिक अप्रोच कहते हैं, मुताले का एक तरीक़ा होता है। और साइंसी मुताला किसे कहते हैं, जिसमें चार दर्जे होते हैं या चार मरहले होते हैं। कोई भी साइंसी मुताला हो तो एक साइंटिस्ट किसी क्लेम को उस वक्त तक नहीं मानेगा जब तक कि वो तजर्बागाह में, लेबॉर्ट्री में उस पर तजर्बा ना किया गया हो। फिर उसके बाद उसका ऑब्जर्वेशन होता है, एक ही तजर्बा आप करें, एक ही तजर्बा मैं करूं, लेकिन एक आपका ऑब्जर्वेशन अलग हो सकता है, मेरा ऑब्जर्वेशन अलग हो सकता है। तजर्बे के बाद उसका दूसरा मरहला होता है ऑब्जर्वेशन, तीसरा मरहला होता है ऑब्जर्वेशन के बाद इन्फ्रेंस, नतीजा अक्स करना, और चौथा मरहला होता है तंजीम नताइज, उस सारे इन्फ्रेंस को फिर ऑर्गेनाइज करना। इस प्रोसेस को साइंस कहते हैं, इस मेथडोलॉजी को साइंस कहते हैं, कायनात के मुताले के इस तरीक़े को साइंस कहते हैं, जिसमें एक्सपेरिमेंट किया जा सके, जिसमें ऑब्जर्वेशन किया जा सके, जिसमें इन्फ्रेंस किया जा सके और बहुत से इन्फ्रेंसेस को ऑर्गेनाइज किया जा सके। कुरान हमें इस पहलू से देखें तो बार बार ये साइंटिफिक मेथड हमारे सामने लाता है, एक नहीं दो नहीं दसियों मुकामात के हवाले से हम बता सकते हैं। मिसाल के तौर पर वक्त बचाने के लिए मैं सूरह नहल से आयत नंबर 65 से 69 आपके सामने पेश करूंगा। वल्लाहु अंजल मिनस्समाई माअ फअहया बिहिल अर्द बाद मौतिहा इन्न फी ज़ालिकल आयातिल लिक़ौमी यस्मऊन व इन्न लकुम फिल अनआमि लइबरा नुस्क़ीकुम मिम्मा फी बुतूनिही मिन बैनिन फरसिन वदम लबनन खालिसन साइगन लिश्शारिबीन व मिन तमरातिन नखील वल अनाब تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا ان في ذلك لآيات لقوم يعقلون واوحى ربك الى النحل ان اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس इन नफी दानी कल आयातिल क़ौमी यतफक्करून। इसमें आप देखिए इन नफी दानी कल आयातिल क़ौमी यस्मऊन, इन नफी दानी कल आयातिल क़ौमी याक़िलून, इन नफी दानी कल आयातिल क़ौमी यतफक्करून कहा गया। यस्मऊन यानी सेंस परसेप्शन का इस्तेमाल करना,
इंसान को अल्लाह ताला ने जो वैकॉक दिया है, वैकॉक कहती है विजुअल, ऑडिटरी, कैनेस्थेटिक, ओल्फैक्टरी एंड गुस्टेटरी, ये जो पांच सेंसेस हैं, अमूमन आम तौर पर लोग सीइंग हियरिंग कहते हैं, ये तो उसका वर्ब हुआ। तो ये पांच फैकल्टीज का इस्तेमाल करें। कुरान कहते हैं क्या तुम सुनते नहीं हो, क्या तुम देखते नहीं हो। अब आप देखिए, उसके बाद दूध का जिक्र आया, उसे तुम पीते हो, ये उसका गुस्टेटरी का टेस्ट होता है, यहाँ से उसे महसूस करते हैं। यस्माउन कानों से सुनते हैं। तो मुख्तलिफ सेंस परसेप्शन का तस्करा करने के बाद अल्लाह ताला ने कहा कि इन्ना बिज़ालिक लआयात लिक़ौमी याक़िलून। ऑब्जर्वेशन करें, एक्सपेरिमेंटेशन करें। उसके बाद कुरान ने कहा कि उसे इन्फरेंस निकालें, याक़िलून अक्ल लगाना, एप्लीकेशन ऑफ माइंड के जरिए से इंसान वहाँ से कोई नतीजा निकालता है, इन्फरेंस करता है, फिर कई इन्फरेंसेस को जमा करता है। तो कहा कि इन्ना बिज़ालिक लआयात लिक़ौमी यतफक्करून, तफक्कुर करना, तदब्बुर करना, डीपर अंडरस्टैंडिंग करना, एक्सप्लोर करना। तो ये साइंटिफिक अप्रोच का नाम भी साइंस है, और साइंटिफिक इन्वेंशंस और साइंटिफिक इन्फरेंसेस का नाम भी साइंस है। जब हम अभी मुताला कर रहे हैं आज इस मौजू पर, तो दोनों साइंसेस हमारे सामने शामिल हैं कि कुरान का मुताला हम ऐसे करें जिसके नतीजे में साइंटिफिक अप्रोच हमारे जहन में पैदा हो, साइंटिफिक एटीट्यूड हमारे अंदर पैदा हो। और दुनिया में जो कुछ साइंस की तहकीकात हुई हैं, किसी ने भी ईजाद की हो, ये ज़रूरी है कि एक मुसलमान ही करें। जब जिस चीज़ को ईजाद होना है उसी वक्त वो चीज़ ईजाद होगी, उससे पहले उसका ईजाद होना मुमकिन नहीं है। इसलिए कि उसके लिए जो साइंस चाहिए, उसके लिए जो टेक्नोलॉजी चाहिए, उसके लिए जो टूल्स चाहिए, वो टूल्स अवेलेबल ना हो तो उन सारी चीज़ों का मुताला नहीं किया जा सकता। जब न्यूटन ने सेलेस्टियल बॉडीज़ के मूवमेंट की थ्योरी पेश की, तो उसने एक थ्योरी पेश की, किसी चीज़ का मास होता है, किसी चीज़ का वॉल्यूम है, और उसके बाद उसकी स्पीड है, उसका रफ्तार है, उसका टाइम है, इन सब पर मुश्तमिल हम सेलेस्टियल बॉडीज़ का मुताला करेंगे। बहुत सही बात है, साइंस का मुताला हो गया, लेकिन उस ज़माने में चूंकि एटम का की ईजाद नहीं हुई थी, तो फिर एटम का मुताला कैसे करेंगे जिसका मास ज़ीरो होगा, जिसकी लाइफ बिल्कुल जो है कम है, तो फिर पूरा परसेप्शन बदल जाता है। तो जो चीज़ जब ईजाद होनी है वो उसी वक्त ईजाद होती है, क्योंकि उससे पहले उसके टूल्स अवेलेबल नहीं, उसके इंस्ट्रूमेंट्स अवेलेबल नहीं, उसके टेक्नोलॉजी अवेलेबल नहीं होती है। तो जब हम साइंस कह रहे हैं तो ये दोनों चीज़ें हैं शामिल, एक तो साइंसी एटीट्यूड और साइंसी मेथोडोलॉजी, और दूसरा ये है कि साइंस ने जो नतायज अक्श किए हैं वो। कुरान हमें साइंसी नुक्ते नज़र का हामिल बनाता है। कुरान के तरीक़ेकार में दो बातें शामिल हैं, एक तो वो सवालात खड़े करता है, पढ़ने वाले को मोटिवेट करता है कि वो अनबायस्ड होकर कायनात का मुताला करे, उसमें किसी चीज़ को आड़े आना न दे। बाप दादा अगर किसी रास्ते पर चल रहे हो तो उन्हें भी आड़े ना आने दें, इसलिए कि वो इमोशनल फैक्टर है। साइंस में इमोशन का कोई दखल नहीं है, रैशनैलिटी होनी चाहिए। इसलिए कुरान कहता है कि इस तरीके से गौर करो, कायनात पे गौर व फिक्र करो, और अनबायस्ड होकर करो, रैशनल तरीके से करो, और इमोशनल मेथडोलॉजी ना अपनाओ। साइंटिस्ट ने इस तरीके को अपनाया। न्यूटन कितना ही बड़ा साइंटिस्ट क्यों ना हो, लेकिन उसकी बात हर पे आखिर नहीं है, उसे क्वेश्चन किया जाएगा, और क्वेश्चन करने के नतीजे में नया नुक्ते नज़र सामने आता है, नई चीज़ें सामने आती हैं, नया इन्वेंशन होता है। साइंटिस्ट ने तो उस तरीके को अपनाया जो कुरान ने कहा कि अपने बाप दादा के कहे हुए बातों को आखिरी बात ना समझो, हर पे आखिर ना समझो, क्वेश्चन करो। तो साइंसी कम्युनिटी का तरीका यह है कि कितना ही बड़ा साइंटिस्ट क्यों ना हो, कितना ही बड़ा नोबल लॉरेट क्यों ना हो, लाजिमन उसकी थ्योरी पर भी क्वेश्चन किया जाएगा। आज जवाब नहीं मिलेगा तो 100 साल के बाद मिलेगा, 200 साल के बाद मिलेगा, लेकिन क्वेश्चन खड़े करके चले जाना साइंटिस्ट का काम होता है। तो कुरान क्वेश्चन रेज करता है। मसलन सूरह नमल में आयत नंबर 60, 61, 62 आगे आप देखते जाइए, कुरान हमसे पूछता है अमन कलक समावाति वल अर्ध, बताओ कि कौन है जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। वो अनज़ल लकुम मिनस समाई माअ, और कौन है जो तुम्हारे लिए मौसलाधार बारिश बरसाता है। वो अम्बतना भी हदाइक ज़ात बहजा, और कौन है तुम्हारे लिए जो घने घने बागात पैदा करता है। मा काना लकुम अन तुंबितु शजरहा, तुम्हारे बस की बात नहीं थी कि दरख्त तुम इस तरह से उगाते। अइलाहुम्मा अल्लाह, क्वेश्चन रेज करता है कि इन चीज़ों के ऑब्जर्वेशन के जरिए से तुम्हारा इंफरेंस क्या है। कायनात को जब देखते हो, बारिश को जब देखते हो, नबातात को देखते हो, तो तुम्हारा इंफरेंस क्या है।
क्या कोई और खुदा भी है जिसने ये सारे कारनामे अंजाम दिए। इस तरह से कुरान पे दर पे सवालात करता है। अफला यंदुरूना इलल इब्री कैफ खुलिकत व इलस समाई कैफ रुफियत व इलल जिबाली कैफ नुसिबत व इलल अर्ज़ी कैफ सुतिहत, सवालात खड़े करता है। कुरान का तरीका ये है, मुझे कभी ऐसा लगता है कि जब हम कुरान का मुताला करते हैं तो कुरान हमें साइंसदान बनाना चाहता है या हमें साइंटिफिक टेम्परमेंट देना चाहता है और हमसे कहता है कि ये एटीट्यूड अपनाओ, गौर फिक्र करो, क्वेश्चन करो अपने इतराफ़ की दुनिया को, और क्वेश्चन करना सीख जाता है तो इंसान साइंसी रवैया इख्तियार करना शुरू करता है, नंबर एक ये है। और कुरान का जो दूसरा तरीका है वो ये है कि एक तो क्वेश्चंस खड़े करता है हमारे सामने, और दूसरा ये है कि हमें ऑब्जर्वेशन पर उभारता है, गौर फिक्र करने पर उभारता है, और हमसे कहता है कि इस कायनात का मुताला करो, तदब्बुर करो, तफक्कुर करो, तअक्कुल करो। ये आयत मैंने अभी आपके सामने तफक्कुर और तअक्कुल के सिलसिले में सूरह रूम में तो 10-12 आयतें लगातार हैं, इन बिदालिक आयात, इन बिदालिक आयात, वमिन आयाती, वमिन आयाती, उसके बाद एक एक नया नया चैप्टर, एक नया नया पेज कायनात का खोल कर रखता है अल्लाह ताला। आसमान और ज़मीन को रखता है, मियाँ बीवी के जोड़े को रखता है, दिन और रात के बारी बारी आने के चैप्टर को रखता है, और हर चीज़ शुरू करता है वमिन आयाती, तुम्हारे लिए इसमें बड़ी निशानियाँ हैं। तो मालूम होना चाहिए कि कुरान का ये तरीक़ा बहुत ही शानदार तरीक़ा है, और अगर उम्मत वाक़ईतन इस पहलू से कुरान का मुताला करती तो आज हम साइंसी ज़माने में बहुत आगे होते और रहनुमाई के मुकाम पर होते। जिस तरह से हमारा जो गोल्डन पीरियड था, इस्लाम की शुरुआत का जो ज़माना था, वो पूरा साइंटिफिक दौर था, और साइंस की शुरुआत कुरान से हुई, और साइंस की शुरुआत इस्लामी ज़रूरियात से हुई, इबादात की ज़रूरियात से हुई। ये पूरा एक मुफसल चैप्टर है कि फर्स्ट 500 ईयर्स में अगर मुसलमानों को नमाज पढ़नी है तो उन्हें क़िबला जानना ज़रूरी है। मक्का मदीना में तो क़िबला दरियाफ़्त करना आसान था, लेकिन इराक़ में इस्लाम पहुंच गया, मुल्क शाम में पहुंच गया, टर्की में पहुंच गया, क़िबला को कैसे दरियाफ़्त किया जाएगा? जब तक के ग्लोब को ना पहचाना जाए, जब तक के ज़मीन की गर्दिश को ना पहचाना जाए, जब तक के चाँद का ज़मीन के ऑर्बिट में और ज़मीन का सूरज के ऑर्बिट में घूमना पहचाना ना जाए, क़िबले का रुख मुतय्यन करना मुश्किल था। यह हमारी इबादत की ज़रूरत थी जिसने हमें साइंस पर उभारा। नमाजों के अवकात हर मुकाम पर अलग अलग है, वो उस वक्त मुमकिन है जब आप सूरज का की गर्दिश का मुताला करें, और साइंसदानों ने यह सब करके उसी ज़माने में टेबलर कॉलम दे दिया। और इस तरह ज़िंदगी के बहुत से उमूर हमारे वो ऐसे हैं, इबादात के उमूर, जो साइंस से गहरा ताल्लुक़ रखते हैं। साइंटिफिक इन्वेंशन के बग़ैर ना हमारा क़िबला मुतय्यन होता है, ना रोज़े की शुरुआत होती है, ना मीरास की तकसीम होती है। बहुत से उमूर अधूरे रह जाएंगे अगर साइंटिफिक इन्वेंशन ना हो। तो इस एटीट्यूड ने, कुरानी के एटीट्यूड ने साइंस की तरफ उभारा लोगों को। अब हम आते हैं इस मौजू पर कि कुरान में 750 से ज़्यादा आयतें हैं, जो 1/8 ऑफ द कुरान है, और उसमें मोमिनों को फितरत का मुताला करने, गौर फिक्र करने, हकीकत कुबरा की तलाश में अक़ल का बेहतरीन इस्तेमाल करने पर उभारा गया है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को तालीम और तलखीन की कि इल्म का हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज है। साइंटिफिक एटीट्यूड का साइंस की शुरुआत है मुताले से, इल्म से। जिस कम्युनिटी में इल्म ना हो वो कम्युनिटी ना साइंसदान बन सकती है और ना साइंसी दुनिया की वो इमामत कर सकती है। तो शुरुआत तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ किया। अब आते हैं थोड़ा सा तफसीरों की बात करते हुए, क्योंकि वक्त ख़त्म हो रहा है, 2 मिनट मेरे बाकी हैं और 2 मिनट के अंदर मुझे कुछ बातें रखनी हैं। वो ये कि साइंसी मुताले के नतीजे में दुनिया में बहुत सी चीज़ें मैंने बताया कि सामने आ रही हैं। कुरान की बेशुमार आयतें ऐसी रहीं जिस ज़माने में हमारे मुफस्सिरीन ने उसका तर्जुमा किया उनके पास वो इल्म मौजूद नहीं था, वो उसकी ताबीर नहीं कर सकते थे, वो उनके लिए मुमकिन नहीं था। इसलिए आप कदीम तफासिर पढ़ेंगे तो आपको साइंसी तरीक़े पर रहनुमाई नहीं मिलेगी। दौरे जदीद में मौलाना मौदूदी की तफसीर अल्हम्दुलिल्लाह उस ज़माने में जो जदीद इंफॉर्मेशन अवेलेबल थे उसकी बुनियाद पर लिखी गई, लेकिन मौलाना मौदूदी का दौर ख़त्म हुआ। उसके बाद एक नया दौर, थर्ड वेव शुरू हुआ, डिजिटल रेवोल्यूशन आया, डिजिटल दुनिया में हमारे बच्चे पलते और बढ़ते हैं, और डिजिटल दुनिया ने ज़िंदगी के तसव्वुर को बदल दिया। इस नुक्ते नज़र से नए तफासिर लिखी जाने की ज़रूरत है, इसलिए कि हमारे बच्चे जिस दौर में हैं उनके सामने बेशुमार चैलेंजेस हैं, और हमें नहीं मालूम है, अगर गौर से देखें तो हमारे एंगर जनरेशन बहुत से इस्लाम से गैर मुतमईन नजर आते हैं, इस्लाम को अनसाइंटिफिक रिलीजन समझते हैं। ये सर्वे बताते हैं, ये तहकीकात हैं, हमारे एंगर जनरेशन किस जानिब जा रहे हैं।
तो हमारे लिए बहुत ज़रूरी बन जाता है कि हम कुरान की एक ऐसी ताबीर दुनिया के सामने पेश करें। और इतना इल्म का एक्सप्लोजन हुआ कि अब किसी साइंटिस्ट के बस की बात नहीं है कि वो कुरान मजीद की तमाम आयतों की तफसीर कर दे। कोई एस्ट्रोफिजिक्स का माहिर होगा लेकिन वो बायोलॉजी में फ़ेल हो जाएगा। कोई फीटस डेवलपमेंट पर बात कर सकता है लेकिन यह है कि वह दूसरे मौजूदात पर फ़ेल हो जाएगा। अब दुनिया में ऐसा नहीं है कि कोई एक आदमी कुरान मजीद की साइंटिफिक तफसीर लिख दे, ये मुमकिन आदमी से नहीं है। इसलिए कि इल्म के एक्सप्लोजन के बाद, स्पेशलाइजेशन ऑफ नॉलेज के बाद, हर आदमी का अपना एक दायरा है। तो ज़रूरत इस बात की, इस इदारे की तरफ से भी जो कोशिश होनी चाहिए वो अब यह है कि एक तफसीर तो नहीं लिख सकते, एक तो कोलैबोरेशन का काम हो सकता है। मैं जानता हूँ तो मैं कुछ कहूँ, आप कुछ जानते हैं तो आप कुछ कंट्रीब्यूट करें, आप जिस मैदान के माहिर हैं आप कंट्रीब्यूट करें। यही वो सेमिनार है जिसमें कंट्रीब्यूशन को कंपाइल किया जाएगा। तो कुरानी आयात की एक नई ताबीर दुनिया के सामने आएगी, एक नई तफसीर दुनिया के सामने आएगी। और वो हो सकता है कि मुकम्मल कुरान की तफसीर नहीं, जैसे कि दौरे अव्वल में अहकामुल कुरान की तफसीर लिखी जाती थी जिसमें तारीख और दीगर वाक़ियात नहीं, सिर्फ अहकामात निकाले जाते थे, अक्स किए जाते थे। इस तरह से साइंटिफिक एक्सप्लोरेशन के जरिए से हम एक नई तफसीर लिख सकते हैं। इन चैप्टर्स को जमा करेंगे तो उसके नतीजे में दुनिया के सामने कुरान को समझना आसान होगा और एक नया एक्सप्लेनेशन दुनिया के सामने आ सकता है। आखिर में एक क्वेश्चन जो रखा गया है वो है कंपैटिबिलिटी की बात, मुताबिकत और अदम मुताबिकत। मैं आपके सामने एक बात अदब के साथ कहना चाहूँगा, वो ये है कि कुरान और साइंस में कोई टकराव नहीं है और कभी टकराव मुमकिन नहीं है। साइंस तो एक्सप्लोरेशन है, साइंटिफिक मेथड है। कभी कुरान और साइंस में, कुरान मजीद ने कहा है कि वइन कुंतुम फी रायबिम मिम्मा नज़लना अला अब्दिना फ़अतु बिसूरतिम मिन मिथली वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। शुहदा वदउ शुहदाअकुम, उस ज़माने की तफसीर की किताबों में कि तुम इंसानों को जमा कर लो, जिन्नात को जमा कर लो, यानी जो जो इस बात की शहादत दे सकते हैं कि ये कुरान इंसानी कलाम है, खुदाई कलाम नहीं, उन सबको जमा करो। और आज की दुनिया में इसकी ताबीर होगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अप्लाई कर लो, कुरान की आयतों को सब कुछ कंप्यूटर में फीड करके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए से तलाश कर लो। इस कलाम के अंदर इनकंसिस्टेंसी नहीं पा सकते, अदम मुताबिकत नहीं पा सकते। कोहेरेंट किताब है ये किताब एक मुंजबित किताब है। बाकी दुनिया की सारी किताबों का आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए से टेस्ट कर लीजिए, मालूम हो जाएगा कि कितना जो है इनकोहेरेंट है, कितनी अदम मुताबिकत है। किसी शायर की बात, किसी मुफस्सिर की बात, किसी फलसफी की बात, कोई किताब भी आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में डाल लीजिए। कुरान का ये चैलेंज है कि आज के ज़माने में भी अगर कुरान को आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सतह पर टेस्ट करना चाहें तो कभी जो है वो कामयाब नहीं होंगे। इसलिए कि ज़ालिकल किताबुल अराइब, इसमें कोई शक नहीं है, ये खुदा की किताब है, इसलिए इसमें मुताबिकत ही है। एक बात जो मैं कहना चाहता था वो ये है कि हाँ, साइंस और फेथ में कॉन्ट्रडिक्शन है, साइंस और रिलीजन में कॉन्ट्रडिक्शन है। इसलिए कि कुरान जो चीज़ें वो खालिस अल्लाह की किताब है, बाद में बहुत सी चीज़ों को हमने उसके अंदर डाल दिया, बहुत सी चीज़ों को हमने अकीदे का हिस्सा बना लिया। और अब कोई ऐसी ताबीर करे जो सिर्फ कुरान और साइंस की बुनियाद पर हो तो उसे तैयार होना चाहिए, उसमें नए अलकाब भी चस्पा हो सकते हैं। लेकिन रिलीजन को हमने गुंजलक बनाया, हमने रिलीजन से मुराद सिर्फ इस्लाम नहीं, दुनिया के और रिलीजन है, तो रिलीजन और साइंस का कॉन्ट्रडिक्शन हो सकता है, साइंस का और फेथ का कॉन्ट्रडिक्शन हो सकता है, लेकिन साइंस का और कुरान का कभी कॉन्ट्रडिक्शन नहीं होता। इसलिए कि वो अल्लाह ताला का कलाम है, बाकी चीज़ें जो हमने ऐड की वो इंसानी कलाम है और वो सब नखाइस उसके अंदर हो सकते हैं। इसलिए हमें गौर व फिक्र करना चाहिए कि ये जो कुरान जिसके बारे में हम कह रहे हैं कि इसमें कोई जो है अदम मुताबिकत नहीं है, ये आखिरी हिदायतनामा है, बंदगा ने खुदा की रहनुमाई के लिए किताब आई है, तो हमें चाहिए कि इसकी ऐसी ताबीरें जदीद करें, ताबीरें जदीद करें, साइंटिफिक इंटरप्रिटेशन करें, ताकि हमारी नस्लें कुरान से मुतासिर हों और दुनिया की हम रहनुमाई कर सकें, साइंटिफिक कम्यूनिटी को हम अपील कर सकें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस कॉन्फ्रेंस को अपने मकसद में शानदार कामयाबी अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं अमीनुल हसन साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुख्तसर से वक्त में अपने कीमती ख्यालात इजहार किया और उन पहलुओं पर रोशनी डाली जिन पर गौर करना हमारे लिए ज़रूरी है। ये मौजू बहुत ही हसास है, इससे इनकार नहीं, लेकिन किसी मौजू की हसासियत इस बात में रुकावट नहीं बननी चाहिए कि उस पर गौर व फिक्र व तदब्बुर न किया जाए।
क्योंकि सिर्फ यही एक ज़रिया है जिसके नतीजे में इल्म का इर्तिका होता है। बहुत सारी राहें नई सामने आती हैं और नए नए इंकशाफात तहकीकात के नतीजे में इंसानियत के ज़ख्मों का हल मिलता है। मैं बहुत ही एहतराम के साथ आज के कलीदी खुतबे के लिए प्रोफेसर सैयद मसूद अहमद साहब से दरख्वास्त करूँगा कि तशरीफ़ ले आएँ और इस मौजू पर कुरान और साइंस गुरब बोध के पहलू ताउन बाहमी की राहें पर अपने कीमती ख्यालात का इजहार करें। यहाँ के जो मुकामी लोग हैं वो मसूद साहब से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। मसूद साहब शोबे बायोकेमिस्ट्री में उस्ताद रहे, शोबे के सदर रहे, फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस के डीन रहे। उनकी खुसूसी दिलचस्पी का मौजू कुरानियात है। यूनिवर्सिटी में एक ज़माने से वो मुख्तलिफ मौक़ों पर दर्स कुरान मुताले कुरान के मजलिसें आरास्ता करते रहे, उसमें कलीदी किरदार अदा करते रहे। उनके बेशुमार तहकीकी मकाले मुख्तलिफ इल्मी जराइद में शामिल शाये हो चुके हैं। उन्होंने मुल्क और बैरून मुल्क अपने कीमती मकाले पेश किए हैं। ये आज का ये सेमिनार बेसिकली मसूद साहब की तहरीक का नतीजा है। الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین وعلى من تبعہم بإحسان الى یوم الدین اما بعد فقد قال اللہ تعالی فی القرآن المجید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب صدق الله مولانا العظيم। मोहतरम उस्तादी मौलाना मोहतरम सैयद जलालुद्दीन उमरी साहब, अमीर जमात इस्लामी हिंद सैयद सादतुल्लाह हुसैनी साहब, नायब अमीर जमात इस्लामी हिंद सैयद अमीनुल हसन साहब, इदारे के सेक्रेटरी सैयद अशद जमाल नदवी साहब, इस सेमिनार के कन्वीनर नसीम अहमद खान साहब, उलमाए किराम, असातिज़ाए किराम, मंदूबीन किराम, अज़ीज़ तलबा तालिबात और जो भी शरीक हैं इस सेमिनार में ऑनलाइन या ऑफलाइन, वो तमाम ही ख़वातीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सबसे पहले अपने रब का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे ये इजाज़ बख्शा कि कुछ बातें जो मैं अर्ज़ करना चाह रहा था उसी को सेमिनार का थीम बनाया गया। मैं इसके लिए इदारे के ज़िम्मेदारों का शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं शुरकाए मजलिस का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने इतना वक्त दिया है यहाँ पर कुछ बातें सुनेंगे। रब्बे करीम से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला कुछ बातें कहलवा दे और सही बातें कहलवा दे। रब्बे करीम मेरे गुनाहों को माफ़ कर दे, जो गलत बातें ज़बान से निकल जाएं अल्लाह ताला आपके क़ुलूब से उनको महफ़ फरमा दे। इसके बाद मैं ये अर्ज़ करूँगा
कि जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि कुरान मजीद और साइंस जदीद परवरदिगार आलम की ऐसी दो अजीम नेमतें हैं जिनके बेशुमार असरात आलम कौन व मका पर पड़े हैं। अलबत्ता दोनों के मैदान अमल जुदा जुदा हैं। कुरान करीम ने मजहबी सतह पर रूह बसीरत फूकी है तो साइंस ने तबीयती प्लेन पर फिनोमिनल वर्ल्ड पर शमय फरोना की है। आज की एक अहम ज़रूरत यह है कि हम कुरान और साइंस के माबैन कुर्बोध के पहलू और ताउन बाहम की राहों पर सैर हासिल गुफ्तगु करें ताकि अवाम खवास इफरात व तफरीत और इंतहा पसंदाना ख्याल से निकल कर शाहराह हक पर गामजन हो सकें। वो शाहराह हक ये है कि इल्म साइंस के बुनियादी नकाइस को बताते हुए हम लोग उसकी इस्लाह में सरगर्म हों और उसको कुरानी दावत व इशात में इस्तेमाल करें। इस मकसद के हुसूल के लिए इजमाली तौर पर तारुफ, तामुल, तफावुत और तावुन के बुनियादी निकात पेश करना ज़रूरी है। मैं चार बातें बात करना चाहूँगा आपके सामने। पहली बात जो है वो एक क्वांटिटेटिव प्लेन की बात है, मेरी नज़र में एक कमियाती उसको कहेंगे कि इल्म साइंस का मैदान कार जो है वो आलम तबी फिज़िकल वर्ल्ड है, फिनोमिनल वर्ल्ड है जो हम अपने सेंस परसेप्शन से और इंस्ट्रूमेंट्स के ज़रिए से उसको अपने अदराक में लाते हैं। और स्टीफन हॉकिंग जो एक अथीस्ट एस्ट्रोफिजिसिस्ट था, उसने अपनी किताब ग्रैंड डिज़ाइन में ये कहा है कि ये कायनात जिसको हम यूनिवर्स कहते हैं ये एक्चुअली यूनिवर्स नहीं है, ये मल्टीवर्स है। ये उसका ख्याल था, जाहिर उसने एक्सपेरिमेंट नहीं किया था लेकिन उसने सोचा, थिंक किया तो वहाँ पहुँचा नतीजे पर ये मल्टीवर्स है, यानी बहुत सी कायनातें इस किस्म की हैं और उनके कवानीन फितरत भी उसने कहा हो सकता है बदले हैं, एक यूनिवर्स के दूसरे यूनिवर्स से कवानीन फितरत बदल जाते हों। अब मैं उससे एक एक्स्ट्रापोलेशन कर रहा हूँ कि अब अगर हम आगे बढ़कर ये कहें कि अल्लाह ताला का तख्लीक करदा ये आलम जो है आलम कौन मकान, उसको मैं कॉस्मोस कहूँगा, फ़र्क करने के लिए, एक यूनिवर्स है, एक कॉस्मोस है, हालांकि दोनों एक सिनोनिमस भी हैं लेकिन बहरहाल कुछ लोगों ने इसको कॉस्मोस को आगे समझा है। तो वो कॉस्मोस जो है हमारे तसव्वुरात से वराउल वरा है, निहायत पेचीदा है, तो साइंसदा कोई भी साइंसदा उसकी तशकीक भी नहीं करेगा, तरदीद भी नहीं करेगा। और तो कुरान पाक का मैदान कार जो है वो आलम गैब व शहादा है, आलम गैब व शहादा है, जबकि साइंस का मैदान एक आलम शहादा का एक हिस्सा है, सिर्फ छोटा सा हिस्सा, आलम शहादा भी पूरा नहीं, आलम शहादा का एक हिस्सा जो है साइंस का मैदान कार है। तो इन्हें कुरान पाक दोनों में ज़रा मैं एक तकाबली मुताला कर रहा हूँ, ये बता रहा हूँ आपको कि वो आलम कुरान पाक आलम शहादा और आलम गैब, जो आलम गैब बहुत ज़्यादा है, उस दोनों का मताला करता है और बताता है, और ये बताता है कि अल्लाह ताला जो है वो आलिम गैब शहादा है। यानी कुरान पाक का मौजू जो है दो हुआ, एक आलम और एक आलिम, आलम आलम गैब व शहादा और आलिम गैब व शहादा, यानी अल्लाह ताला। तो अल्लाह ताला ही की मार्फत का हुसूल और इस कायनात की भी छोटी सी अंडरस्टैंडिंग, ये है हमारे कुरान पाक का। अब एक मैं क्वालिटेटिव प्लेन पर अब आ रहा हूँ। हम कहते हैं कि साइंस हकीकतों तक पहुँचाती है, जी हाँ, लेकिन वो हकीकत जो है वो फैक्ट है, उसको हम साइंटिफिक फैक्ट कहते हैं, और वो साइंटिफिक फैक्ट जो है आपको समझाने के लिए मैं बताना चाह रहा हूँ कि वो हमारे मुशाहदा और एक्सपेरिमेंट, जैसे हमारे सब भाइयों ने बताया, अभी अमीनुल हसन साहब ने बताया, उसकी रोशनी में हम उस एक इन्फ्रेंस तक पहुँचते हैं, एक नतीजा निकालते हैं, वो नतीजा जो है वो साइंटिफिक फैक्ट होता है।
तो साइंस की रसाई जो है उस फैक्ट तक होती है, साइंटिफिक फैक्ट तक। लेकिन मैं अब आपके सामने एक हाथ रखना हूँ, ये देखिए ये हाथ है, अगर लाइट इस हाथ की तरफ पड़ेगी तो ये हाथ कैसा नजर आएगा आप देख रहे हैं, और अगर लाइट इधर से पड़ेगी तो हाथ कैसा नजर आ रहा है आप जानते हैं। फैक्ट ये भी है जो मेरा इंस्ट्रूमेंट इधर से बता रहा है इसको, ये साइंटिफिक फैक्ट है, और जो मैं इधर से देख रहा हूँ ये भी साइंटिफिक फैक्ट है, ये दोनों अलग फैक्ट्स हैं। इसका मतलब ये फ्रेम ऑफ रेफरेंस का मसला है, तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस के बदलने से साइंटिफिक फैक्ट बदल जाते हैं। फ्रेम ऑफ रेफरेंस बदल दीजिए तो इसीलिए हम सदा ये कहते हैं अपने साइंस में कि विद इन द एक्सपेरिमेंटल कंडीशन, हम सदा ये कहते हैं, हम जब साइंस करते हैं तो ये कहते हैं विद इन द गिवन एक्सपेरिमेंटल कंडीशन, एक्सपेरिमेंटल कंडीशन में हम एक साइंटिफिक फैक्ट तक जाते हैं। अब साइंटिफिक फैक्ट हाथ बता रहा था, अभी हाथ जो है मेरा हाथ हिला नहीं था, अब मैं ये स्पेस की बात कर रहा था, अब मैं हिलाने लगा हाथ इसका, अब ये टाइम स्पेस दोनों में चलने लगा ये, तो ये बताने लगा कुछ और फैक्ट बताने लगा ये, तो अब ये कहने लगा कि शायद कोई ऐसी चीज़ है जो ग्रिप में ले आती है। अब इसको इंजीनियर ज़्यादा अच्छा समझता है, मैकेनिकल इंजीनियर ज़्यादा अच्छा समझता है, वो बताता है कि ये एक फैक्ट है इस, तो एक एक्सपेरिमेंट किया गया इंजीनियर के शोबे का है, उसने बताया। अब बायोकेमिस्ट को देखता है इसी हाथ को, तो वो अपने लिहाज से बताता है, और हर किस्म का साइंटिस्ट अलग अलग तरीके से उसको बताता होता है, उसके अपने मैदान की चीज़ें हैं। एक मेडिकल साइंटिस्ट उसको और तरीके से बताता होता है, सब लोग अपने फैक्ट बताते होते हैं, और सब फैक्ट होते हैं और सबके फैक्ट अलग अलग होते हैं। सबसे ज़्यादा मिलाकर के भी बता भी दिया किसी ने अगर, तो उन्होंने बताया ज़्यादा से ज़्यादा, वो तो बताता नहीं कि आदमी का हाथ है या नहीं है, किसका हाथ है, वो बताता है कि हाथ है, और हाथ का काम ज़्यादा से ज़्यादा इतना है जो मैंने बता दिया, उसकी सारी की सारी डिटेल बता देता है। तो ये साइंस की, साइंस के फैक्ट का मसला है, इसका फ्रेम बदल दीजिए, फ्रेम ऑफ रेफरेंस बदल दीजिए, फैक्ट बदल जाता है। आप सुनिए कुरान पाक, कुरान पाक जो है फैक्ट से आगे बढ़कर कुछ बताता होता है, उसे हम रियलिटी कहते हैं। तो हमने कहा यह हाथ है, समझे आपके, तो कुरान पाक जो है इसको ऐसे कहता है कि हमने तुम्हें हाथ दिए, हमने तुम्हारी आंखें दी, फला दी, तो तुम शुक्र क्यों अदा नहीं करते। अब बताइए ये डोमेन क्या है, क्या साइंस इस डोमेन पर बात करती है कभी? तो मैंने अर्ज किया कि ये रियलिटी है, कुरान पाक इस रियलिटी तक हमें ले जाना चाहता है। साइंस इस रियलिटी तक ले जाता था कि पूरे के पूरे हमारे जितना मटेरियल इस हाथ में चीज़ें लगी हुई हैं, मटेरियल इसका की डिटेल बताता था। बहुत आगे बढ़ जाइए ये बता देता था कि इंसानी हाथ है, वरना मैं तो यही कहता हूँ रिडक्शनिस्ट एटीट्यूड है। एक हाथी को चार लोगों ने देखा, एक ने कहा ये सुतून है, एक ने कहा ये रस्सा है, एक ने कहा ये छाज है, और उसके बाद उसने एक्सट्रपलेट करके बताना शुरू कर दिया ये है हाथी। तो ये एक साइंटिफिक अप्रोच हमारी है। खैर बहरहाल उसको आगे बढ़ाइए, वो एक अलग बात है, लेकिन मेरी नज़र में वो कभी ये नहीं बताता, यानी साइंस कभी ये नहीं बताता जो मैंने बात कही। क्या बात कही? अल्लाह ताला ने फरमाया कि हाथ हमने तुम्हें इसलिए दिए कि तुम लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, तुम इसके जरिए से ज़्यादा बेहतरीन अमल करो, बेहतरीन खिलाफत और इबादत के काम अंजाम दो इन हाथों के जरिए से, जो भी बेहतरीन काम हो सकते हैं। वो कुरान में पूरी डिटेल बता दी उसने कि इन हाथों से तुम्हें क्या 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 करना है, कलम से करना है कुछ चीज़ें, कुछ और हाथ में लेकर करना है, सब चीज़ें बता दी। ये है कुरान पाक का डोमेन। उसके बाद फिर वो ले जाता है तुम क्यों शुक्र अदा नहीं करते अपने रब का, तो वो ले जाता है उस जगह पर, यानी जिसने इस हाथ को बनाया। तो हाथ के अंदर जो उसने खूबियाँ रखी वो भी बताता है, और उसका मकसद बताता है कि इबादत के लिए, खिलाफत के लिए इसको इस्तेमाल करो, और फिर कहता है अपने रब्बे कायनात अदा करो, उसकी मारफत हाजिर है। ये है दोनों में फ़र्क, आप समझ लीजिए, एक है फैक्ट, एक है रियलिटी। तो कुरान पाक रियलिटीज को बताने का इल्म है, और साइंस जो है फैक्ट्स को बताने का इल्म है। कुरान पाक का डोमेन यहाँ पर इतना लिमिटेड है, मैंने आपको बता दिया, ये बहुत बुनियादी बात थी जो मैं आपको बताना चाह रहा था। अब उसके बाद सुनिए, अब साइंस हमारी बहुत आगे बढ़ गई है आजकल, माशाल्लाह सभी लोग उसकी तारीफ़ कर रहे हैं, मैं भी खुद साइंस का स्टूडेंट हूँ, मैं तारीफ़ क्यों नहीं करूँगा, आप मेरी बुराई बयान करें मैं पसंद क्यों करूँगा, लेकिन नहीं, हकीकतों की बात हकीकत में होनी चाहिए,
जो जो है वो उसको ऐसे ही बोलो। तो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि अब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि साइंस में जब हम आगे बढ़े और एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर दिए, तो अब मेडिकल साइंस में एक्सपेरिमेंट जब करते हैं हम लोग, तो उसमें टूल जो होते हैं हमारे एनिमल्स भी होते हैं और ह्यूमन बीइंग भी हो जाते हैं। हम उनको गिनी पिग की तरह इस्तेमाल करने लगते हैं। तो यहाँ पर इथिक्स का रोल प्ले करने का मामला आया, और तो फिर इस पर इथिकल यानी मॉरल वैल्यूज उसमें अप्लाई की गई। अदरवाइज ये साइंस तो अपने को वैल्यू न्यूट्रल कहती थी, लेकिन जब देखा कि नहीं भाई इससे मसला गड़बड़ हो जाएगा, तो उसके बाद उन्होंने जो है इथिकल कंसिडरेशन के लिए के बड़े बड़े इसके इथिकल इसके कानून बनाए। लेकिन वो इथिकल कानून जो है सारे सारे फिलासफा ने बनाया, कमल इवॉल्विंग हैं। जैसे जैसे मसले हमारे आते हैं, ऐसे ही सारे ऐसे हमारे साइंटिफिक इथिक्स डेवलप हो रही है। लेकिन कुरान पाक जो है हमारा जो है वो इथिक्स बताती है, बताता है जो कि रब्बे कायनात यानी एक तरफ इंसानों की बनाई हुई इथिक्स है और एक तरफ इंसानों के खालिक की बताई हुई इथिक्स है। तो इंसानों के खालिक की बताई हुई इथिक्स पर इस्तेमाल करें हम, साइंस को डेवलप करेंगे तो काम बन जाएगा, और वो बिल्कुल इन्हें हकीकत में मारूजी होगी, पर वो ऑब्जेक्टिव होगी, वो खिदमत खल्क में काम आएगी। वैसे कहते सब लोग हैं खिदमत खल्क में काम आ रही है, आपको मालूम है न्यूक्लियर बम भी बन रहे, सब कुछ पता है हम लोगों को। तो ये इथिक्स कहाँ काम आएगी, कैसे काम आनी चाहिए, ये कुरान उसके उसको इस्लाह करता है, बताता है, इथिकल वैल्यूज देता है। वो इथिकल वैल्यूज यूनिवर्सल हैं कुरान के। साइंस भी देता है इथिकल वैल्यूज, लेकिन वो साइंस की इथिकल वैल्यूज मैंने बताया फिलॉसफा की हैं, वे इवॉल्विंग हैं। अब आखिर में आइए एक और मसला है, चौथी बात यह है मेरी कि कुरान को और साइंस से हम जोड़ते हैं, मैं भी जोड़ रहा हूँ, इसका मकसद भी यही है हमारा आज के सेमिनार का। तो हम ये कहते हैं कि अल्लाह ताला ने जो रब्बुल आलमीन है, इलाहुल आलमीन है, खलाक आलम है, उसकी ज़ात का इरफान उसकी सिफात से होता है, उसकी ज़ात का, उसको ये ज़ात को हमसे नहीं समझ सकते, लेकिन उसकी सिफात एट्रीब्यूट से समझते हैं उसको। और उसकी सिफात का इरफान जो है दो चीज़ों से होता है, एक बुक ऑफ नेचर से, एक बुक ऑफ अल्लाह से, एक वर्ड ऑफ गॉड से, एक वर्क ऑफ गॉड से। तो अल्लाह ताला की सिफात का इरफान एट्रीब्यूट्स ऑफ अल्लाह जो है हम दो चीज़ों से हासिल करते हैं, करना चाहिए करते हैं, एक तो किताब फितरत से करते हैं, हम पूरी पूरी ओपन नेचर है हमारी, किताब फितरत है, और एक अल्लाह ताला के ओपन बुक है, कुरान पाक है। अब इनके कमा हक़ फहम से हमें जो है अल्लाह ताला की सिफात का इरफान होगा। अब ये दोनों फील्ड बिल्कुल अलग हैं। अब एक साइंटिस्ट जो है वो कुरान पर बात ऐसी करे और कुरान से उसकी कोई शुद्ध ना हो, और ऐसे ही एक कुरान पाक का आलिम जो है वो साइंस की बातें करे और उसकी साइंस से जो भी शुद्ध होगी, हाँ होगी भाई, एक ग्रेजुएशन होता है, एक एक्सपर्टीज होता है, वो एक्सपर्टीज एक अलग चीज़ होती है, हम सब जानते हैं, कम से कम ग्रेजुएशन होना चाहिए उसके लिए। ग्रेजुएशन 10 साल में कम से कम होता है हमारा, 10 साल कम से कम उसमें मेहनत करते हैं तब पहुंचते हैं उसकी हकीकतों को। तो कुरान पाक को समझने के लिए हम अगर साइंस को इसमें इस्तेमाल करते हैं, उसकी मेरी नज़र में 3 शक्लें हैं। एक शक्ल तो ये है कि हम कुरान पाक की, मैं कहूँगा कि मारिफ और हकायक मानी को साइंस के ज़रिए समझना चाहते हैं, कुरान मजीद के मानी और मारिफ और हकायक को समझना चाहते हैं, अंडरलाइन मीनिंग को समझना चाहते हैं। तो मैं कहता हूँ रिडिकुलस, मैं कहता हूँ बिल्कुल गलत बात कह रहे हो, क्यों कुरान पाक का डोमेन मैं बता चुका आपको अभी, कुरान पाक का डोमेन बिल्कुल दूसरा था। कुरान पाक जिन हकीकतों को बताता था, साइंस वहाँ तक छूती नहीं, वहाँ जाती नहीं है, हैं, और हम अंडरलाइनिंग मीनिंग कुरान के तो समझ रहे हैं, तो ये बात मेरी नज़र में रिडिकुलस है। अब एक शक्ल थी, अब दूसरी शक्ल है, हम पूरे कुरान की बात नहीं कर रहे, अब हम कह रहे हैं कुछ आयतें हैं, वो हैं उनको आयात आफाक अनफुस कहते हैं,
उनको आयात कायनात कहते हैं, जिनका जिक्र सभी कर रहे हैं, सभी करते रहते हैं, हम लोग सुनते ही रहते हैं। हम उनको समझना चाह रहे हैं, उनके समझने के जरिए से हमारे दिल में इत्मीनान बढ़ेगा, ईमान बढ़ेगा, बेशक बढ़ेगा। अब इसमें एक बात बता दूं, मगर मैं उसमें बात यह है कि हम वो बात जो कह रहे हैं उसको भी गौर करने की यह है कि वो आयात आफाक अनफुस को हम समझ तो रहे हैं, उसको हम समझ कैसे रहे हैं, क्योंकि वो कुरान की आयत है। जब कुरान की आयत है तो कुरान पाक अपना एक मैदान रखता है समझने का, यानी इसको तफसीर कहते हैं। तो कुरान पाक की तफसीर के अपने उसूल हैं जो 1400 सालों में डेवलप हुए हैं, उनमें कंटिन्यूटी है, उसमें इत्तेफाक राय पाया जाता है। उन इत्तेफाक राय के साथ में उन उसूलों को इस्तेमाल करते हुए अगर हम साइंस से मदद लेते हैं तो ओके, नो प्रॉब्लम, ज़रूर लें। लेकिन अपनी डेढ़ ईट की मस्जिद अलग बना लेते हैं हम, और हम कहते हैं 1400 साल में तो समझा नहीं इन लोगों ने, हम समझाएंगे आपको। तो इसका मतलब यह है कि कुरान पाक के डोमेन में आप दाखिल हो करके सेंध मारी कर रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि हम बताएंगे आपको। तो वो क्यों मान लेगा भाई, साइंस वही कुरान का जो आलिम है, मुफस्सिर है, वो नहीं समझेगा। वो कहेगा हमारे, हमने जो समझा है उसके उसूल हैं, उन उसूलों की रोशनी में समझा है, उनमें कोई किसी किस्म का जो है लोगों को इख्तलाफ नहीं है, इत्तेफाक राय है, इत्तेफाक राय के बाद हम कह रहे हैं। तो यह बात बहुत बहुत बुनियादी नौयत की थी। अब एक बात रह गई आखिरी, कि कुरान मजीद की मारूफ मुस्तनद इस्टैब्लिश तफसीर की तशरीह आजकल के साइंस की रोशनी में हम करते हैं और उससे इत्मीनान कल्ब हासिल करते हैं। ये हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह मुझे दिखा दे कि तुम मुर्दों को कैसे जिंदा करेगा, तो उन्हें कहा कि तुम ईमान नहीं लाते। उनका अला नहीं बला बुला के लयत मैन कल्ब, इत्मीनान कल्ब के लिए। तो इत्मीनान कल्ब के लिए हम जो हैं आगे बढ़ करके कुछ साइंसी चीज़ों को यानी अपने सामने रख करके और उसको समझते हैं तो हमारा इत्मीनान कल्ब बढ़ जाता है, एक चीज़। दूसरे ये है, कुछ गैर लोग हैं वो कुरान पाक के करीब ऐसे तो नहीं आते, वो कहते हैं ना ना कुरान पाक पहले तो साबित करो कुरान पाक अल्लाह की किताब है, और उसके बाद वो कहता मैं तो साइंस का स्टूडेंट हूँ, मुझे समझाओ, तो अब हम कैसे समझाएं। ऐसी जगहों पर साइंस की ज़रूरत पेश आती है, ऐसी जगहों पर हम उन आयात के ज़रिए से जो बिल्कुल इस्टेब्लिश हैं उनके ज़रिए से उनको बताते हैं कि देखो कुरान पाक अल्लाह की किताब है, ये मिराकल है, ये इसके अंदर जो बात साइंस की, जो बात साइंस ने कही है वो बात इसने भी कही थी 1400 साल पहले, एंड सो ऑन। इस तरीके से कहेंगे तो बहुत सुकून से वो मान लेगा। यहाँ पर रोल होता है, आता है मेरा, मेरी नज़र में साइंस का। तो ये बातें मैंने 4-5 जो कहीं बुनियादी नौयत की थी। अब कुरान मजीद क्या है इस पर आप देखेंगे बहुत सी, मैंने बात अपनी कह दी है खुतबे में, लेकिन मैं ये बता चुका आपको एक फैक्ट, एक ट्रुथ और रियलिटी। तो कुरान पाक ट्रूथ और रियलिटीज़ को बताता है और साइंस जो है फैक्ट को बताता है, और दोनों में फ़र्क मैंने बता दिया आपको। फिर मैंने बताया कि इस किताब का इल्म और पैगाम ज़मान और मकान की हुदूद व क़ुयूद से मुनज़्ज़ह है, और ये इंसानी अक्ल और हवास खमसा की तंगनाइयों से निकाल कर आला अक्ल व विजदान पर मबनी मारिफ़ इलाही की वसअतों से हमकिनार करता है और वही इलाही की रिफ़तों से रूशनास कराता है। ये किताब हर ज़माने के जुमला उलूम नाफ़े को महमीर लगाती है और उनकी हकीकी तरक्की की ज़मानत देती है। इसके अजायबात कभी ख़त्म नहीं होंगे, ला तनक़ज़ी अजायबहु। ये किताब तख्लीक़ खुदावंदी में मुसलसल गौर व फ़िक्र की दावत देती है, मारूज़ी इस्तिंबात के लंबरदार है, जस्तजूए हक़ के लिए हर आन मुतहर्रिक रहना चाहती है। और ये किताब तगय्युर पज़ीर दुनिया में उन तमाम बुनियादी अकदार और क़दरों की अमीन है जिनमें कभी कोहनगी पुरानापन नहीं आता, कभी ऑब्सोलीट नहीं होती। वो साइंस जैसे कि बताया जा चुका एक सिस्टमेटिक नॉलेज, सिस्टमेटिक सब्जेक्ट ऑफ नॉलेज है, मुशाहिदा तजर्बा पैमाइश से माखूज होता है, और इसमें रिप्रोड्यूसिबिलिटी और क्वान्टिफाइबिलिटी दोनों बहुत एसेंशियल एलिमेंट्स हैं। रिप्रोड्यूसिबिलिटी, रिपीटिबिलिटी, बहुत रिपीट होना चाहिए वो फैक्ट, जब साइंस बनता है एक चीज़ एकदम अचानक एक बार हुई और दोबारा कभी नहीं हुई तो साइंस में नहीं आती, एक बार हुई दोबारा नहीं हुई। जैसे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग में कूदे, आग ने जो है उनको नहीं जलाया, मौजदा था,
अगर ऐसा वो हर बार होता रहता, आग नहीं जला नहीं करती अगर, तो हम ये कहते, लेकिन ये एक अलग चीज़ थी। तो इसको मैंने कहा कि साइंस का वो डोमेन ऐसे नहीं बना। हो सकता है उसके भी तशरीह शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह करते हैं, मैं भी बता दूंगा आपको उसकी तशरीह कभी कभी कि वो अकली तौर पर क्या क्या चीज़ है। लेकिन मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि रिप्रोड्यूसिबिलिटी और रिपीटेबिलिटी और क्वान्टिफाइबिलिटी इसका एसेंशियल एलिमेंट होता है, उसके बगैर ये काम नहीं। इसीलिए अदबियात और लिसानियात और एथिक्स और थियोलॉजी साइंस में नहीं आती। साइंस में कोई हकीकतें मुतलक नहीं होती, नो एब्सोल्यूट रियलिटी, सब के सर्फ जो हैं सब जो है ये आर्बिट्रेरी हैं फैक्ट्स हमारे साइंस के। अच्छा मैं एक सिंपल सी बात बता दूँ आपको, आप भी जानते हैं मैं भी जानता हूँ कि देखिए एनर्जी एनर्जी मैटर में तब्दील हो जाती है कुछ अंडर पर्टिकुलर कंडीशन, और मैटर एनर्जी में हो जाता, और मैटर भी फैक्ट है, साइंटिफिक फैक्ट है, और एनर्जी भी फैक्ट है, दोनों फैक्ट हैं, दो अलग फैक्ट्स हैं, तो दो अलग फ्रेम में दो अलग फैक्ट्स हैं, तो आर्बिट्रेरी फैक्ट है। ये मैं बताना बार बार चाहता हूँ आपके सामने ये बात। तो अब मैं आगे आ रहा हूँ, एक मैंने इसमें एक उन्वान दिया है कुरान मजीद और साइंस में बुनियादी फ़र्क एक तकाबली जायज़ा। इसमें कई मतलब मैंने 10-12-15 पॉइंट दिए हैं, बहुत प्यारे प्यारे पॉइंट्स आपको नज़र आएंगे इसके अंदर, तो वो तो आप इसको देख लीजिए। मैं तो सिर्फ ये कहना चाह रहा था कि मैं इल्म साइंस को अगर मज़ाहिर कायनात के इल्म से इल्म अशिया से भी कहूँ और उसको इल्म असमा की एक शाख कह दूँ अगर, तो फिर मैं ये कहता हूँ कि इल्म असमा की एक शाख में इंसान जानदार और गैर जानदार अशिया के औसाफ से आशना होता है, और कुरान पाक के ज़रिए से वो खालिक कायनात के औसाफ की मारिफत हासिल करता है। कुरान पाक जो है वो अपनी तस्दीक का मुतालबा करता है कि वो कहता है ना जालिकल किताब व ला रैब फी, और साइंस ये कहता है कि हर साइंसी फैक्ट भी जो है वो काबिल तगयीर है, बदल जाता है, बदल सकता है, लिहाजा तुम खूब डाउट करो, और उसकी तरक्की जो है इसी में है, साइंस की तरक्की इसी में है कि आप उसको खूब डाउट करें, जितने डाउट करेंगे नए नए फेसेस आएंगे आपके सामने फैक्ट के। मैं ये नहीं कहता साइंस बदल जाएगी, नए नए फेसेस से आप देखेंगे फिर साइंस को, हकीकतों को। तो साइंस जो है साहब मटेरियल डिटेल को बताती है, और कुरान जो है हकीकत अशिया को बताता है, और साइंस से जदीद खालिक कायनात के वजूद और खुदाई तसर्रुफात इन डिवाइन कंट्रोल की ग्रेस की हामी है। ये बहुत बुनियादी बात है जो मैं आपको बता रहा हूँ, चाहे ये उसकी हिस्टोरिकल उसका जो अपना एक प्रॉब्लम हो, यानी हिस्टोरिकल जिसका जिक्र भी किया गया अभी, कि मतलब ये है कि ये एक रिएक्शनरी इल्म है साइंस। अब इस वक्त जो साइंस हमारे सामने है ये रिएक्शनरी यूरोप में अकलियत की जो एक रिनाफा हुआ इससे पहले डार के एजेस में था, तो उसके बाद वहाँ चर्च ने जो जुल्म किए थे, जो एक्सप्लाइटेशन किए थे, उस मज़हब के खिलाफ वहाँ एडिक्शन पैदा हुआ और साइंस डेवलप हुई। हमारी साइंस जो डेवलप हुई ऐसे नहीं हुई, हमारी साइंस हमारे जिनका जिक्र हमारे भाइयों ने किया अभी, अलखारज़मी, अलबेतानी, इब्न नफीस और इन्हें कितने नाम इसमें इसके अंदर भी जिक्र हैं उसमें आ गया, तो उनकी साइंस में और इस साइंस में बहुत ज़मीन आसमान का फर्क है। हम ये चाहते हैं कि वो साइंस जो उस ज़माने में थी उन लोगों ने डेवलप की थी उसको दोबारा से हम उसको रिवाइव करें, ये बहुत बुनियादी बात है। तो मेरी नज़र में आज की जिम्मेदारी हमारी है मुस्लिम साइंसदानों के ख़ास तौर से कि हम साइंस के नकाइस को ख़ास तौर से लोगों के सामने रखें कि भाई आपकी साइंस जो है वो एकदम रिएक्शनरी बन गई है, रिवोल्यूशनरी नहीं है ये, और इसके अंदर बड़ी खामियां हैं, इन खामियों को दूर कर लीजिए। और हमारे पास एक मॉडल है एक साइंस का, वो मॉडल है उसमें पूरी वो भी परफेक्ट नहीं है, उसमें हम उसको एक मॉडल के हिसाब से लेंगे और उसमें और डेवलपमेंट करेंगे तो नकाइस दूर होंगे तो हमारी साइंस बेहतर हालत में आएगी। तो ये बात मैं यहाँ कहना चाह रहा था। इनमें बहुत से पॉइंट थे, मैं पॉइंट को छोड़े चले जा रहा हूँ। तो उसके बाद कुरान और साइंस में बाहमी तआवुन की राहें, ये मैं यहाँ आया। तो जैसे कि मैंने अभी आपके सामने अर्ज़ किया और मैं फिर दोबारा से अर्ज़ कर देता हूँ कि यूरोप के निशत सानिया जो हुई है, रिनासा जो हुआ है, वो वैसे तो उनका अपना एक तहरीक थी, लेकिन उसका इंस्पिरेशन जो मिला मुसलमानों से मिला था उनको,
मुस्लिम वर्ल्ड से मिला था, मुस्लिम वर्ल्ड पहले से डेवलप हो चुका था, हमने साइंस उन्हें अपनी डेवलप कर चुके थे, वो डार्क एजेस में थे, कई सौ साल तक आगे डार्क एजेस में रहे वो लोग। तो अब उनके पास जो इल्म की रोशनी पहुंची, मुसलमानों की तरफ से इल्म की रोशनी, तो उन्होंने उन्होंने अपना साइंस डेवलप किया, लेकिन उनका साइंस चर्च के खिलाफ था, मज़हब के खिलाफ था। तो उसके अंदर वो एलिमेंट जो है मज़हब बेदारी वाला आ गया। हमारे यहाँ वो मज़हब बेदारी का आया ही नहीं, क्योंकि हमारे यहाँ एक बहुत सिंपल सा अल्लाह की इरफान मारिफत हासिल करने वाली बात थी, कायनात का इरफान, कायनात की मारिफत वाला हमारा एलिमेंट था, लिहाजा हमारे यहाँ वो कमी नहीं थी, उनके यहाँ वो कमी रही। तो लिहाजा पहली बात तो मैंने ये कही कि हम रहनुमाई कुरान से लें तो पूरी तरह इल्मे नाफे बन जाएगा, ये बेनिफिशियल सब्जेक्ट बन जाएगा। और निसाबी साइंस मैं कहता हूँ कि ये जो साइंस एजुकेशन है उसके सिलेबाई को भी हम ज़रा दोबारा से रीस्ट्रक्चर करें। और उस हमारा मानना है कि कुरान पाक उसूली और फरोई दोनों सतहों पर इस सिलसिले में भी हिदायत देता है, मैं आगे इसका भी तफसील कुछ बताऊँगा इंशाल्लाह। साइंटिफिक टेंपर पैदा करने में कुरान हकीम की रहनुमाई से बेहतर कोई रहनुमाई नहीं, बात अभी अभी आ चुकी है। साइंसी तहकीक और तदरीस में कुरान मजीद की रहनुमाई के मुतअद्दिद पहलू हैं और मुतनव्वे और डाइवर्सिफाइड पहलू हैं, उन पर भी गौर करना है हमें। और मुस्लिम साइंसदानों का कुरान की तबलीग और इशाअत में मुस्बत रोल अदा करना भी ताबुन बाहम का एक जरिया है, यानी आज के साइंस की बात कर रहा हूँ मैं, आज के साइंसदान कुरान पाक की तबलीग और इशाअत में इसके ज़रिए से काम लें, जैसे कि हमारे भाइयों ने, दोनों ने, हमारे बुजुर्ग ने और हमारे भाई ने इसकी तरफ इशारा किया। तो मैंने इसमें बताया है कि इस दुनिया को इल्म तिब में कुछ इब्न सीना, अबू ज़करिया राज़ी, और इल्म हयात में अल-किंदी और इब्न खल्दून और अल-बिरूनी और इब्न नफीस और अबुल कासिम ज़हरावी और सब अल-ख़वारिज़्मी वगैरह वगैरह सबको बताया कि ये ऐसी इल्मी मीरास है मुसलमानों की जिसकी क़ुरून वस्ता में कोई मिसाल नहीं मिलती है। दोबारा इसको मनसई शहूद पर लाना हमारी उम्मती जिम्मेदारी है। और ये लोग जो थे हकीकत में अबाकिरा हैं, पॉलीमैथ्स हैं ये लोग, इन्होंने किया है। आज कोई पॉलीमैथ नहीं निकलता, उस ज़माने में दसों सब्जेक्ट का एक ही आदमी होता था, अल-बिरूनी देख लीजिए आप, जो कोई भी खिले हुए देख लीजिए, वो सब कुछ होते थे। आज मालूम हुआ इतना स्पेशलाइजेशन है कि हम छोटी छोटी बातें भी, मैं जानता हूँ तो मेरे करीब का दूसरा मेरा साथी जो है वो दूसरे फील्ड में काम करता होता, वो मैं उसकी बात नहीं जानता। तो साइंस की इस्लाह के लिए इल्मी मुतालिबात और रहनुमा उसूल के ताल्लुक से इल्म साइंस की इस्लाह के लिए पहले हमें साइंस से मगरिब की तारीख देखना है, उसकी बुनियादें देखना है, उसकी तदरीस और तरक्की में मामिन ताकतों को देखना है, उसको कंट्रोल करने वाले अवामिल को देखना है, हुक्मरानों की पॉलिसियाँ देखना है, उन सब पर एक मारूजी तफसीली जायज़ा लेना होगा। भाई पॉलिसी बनाते हैं हमारे ब्यूरोक्रेट्स, हमसे कहते हैं ये रिसर्च करो, हमें बाकी पैसे नहीं देते, फंडिंग नहीं देते वो लोग, हम चाहते हैं एक किस फील्ड में काम करें, वो नहीं करने देते, उनके अपने मफादात होते हैं। हमारे मौलाना ने इस तरफ इशारा किया कि अगराज से आगे बढ़ करके हम आगे बढ़ें, लेकिन कैसे करेंगे, इसलिए कि साइंटिफिक इंटरप्राइजेज बड़े महंगे हैं, आजकल बहुत महंगे हैं, उम्मत को आगे बढ़कर इसमें डोनेशन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना होगा, देना होगा बहुत कुछ, दे करके कुछ काम करना होगा, क्योंकि वरना अदरवाइज हमारे साइंटिस्ट काम नहीं कर पाएंगे। जैसे कि और चीज़ों में काम करते हैं पैसे उसमें खर्च होते हैं, ऐसे ही इसमें बहुत ज़्यादा हमारे कुछ ऐसे प्रोजेक्ट होंगे जिन प्रोजेक्ट को हम लोग काम करना चाहेंगे, उन पर हमें फंडिंग एजेंसियाँ दें, हमें काम करें, उम्मत की तरफ से या उम्मत या दूसरे हमारे मुस्लिम ममालिक कर सकें वो कर दें, कोई भी करें, बहरहाल करना चाहिए हमें। तो मैंने ये बताया इसके अंदर कि मगरबी साइंस की जो बुनियाद थी वो बेकन और कोपरनिकस और गैलीलियो, लुवाइजर और डिकार्ते वगैरह थे। मैं बेकन की बात बता दूँ, हाँ वो जो था वो एक वकील था। वकील कौन सा होते हैं, वकील बेदखल होते हैं, एक वो जो होता है ना, मुझे पता नहीं क्या कहते हैं उसको, कि वो मुजरिम को पकड़वाने की कोशिश करता है और कहता है कि इसको जो है टॉर्चर करो, तब ये बात सही कहेगा। तो टॉर्चर, वो उसका ख्याल ये था कि नेचर को टॉर्चर करो तो हक को उगलेगी ये। लिहाजा साइंस जिस तरीके से डेवलप हुई उसकी वजह से यानी नेचर को जो है टॉर्चर किया गया, और नेचर को टॉर्चर करने से आज नतीजा क्या निकला आपको मालूम है, इन्वायरमेंटल ग्लोबल इन्वायरमेंटल क्राइसिस हो गया, इकोलॉजिकल इम्बैलेंस हो गया,
ये सिर्फ इस वजह से हुआ कि हमने नेचर का सही इस्तेमाल नहीं किया, उसको यूज़ नहीं किया, यूटिलाइज नहीं किया, बल्कि एक्सप्लाइट करने की कोशिश की, टॉर्चर करने की कोशिश की। तो मैंने इसमें सब ये बताया है कि फंडिंग एजेंसी और क्या कैसे कैसे लोग सब बेचारे साइंस का क्या करें, मसला है ये सब, हमें कुछ आगे बढ़कर। अच्छा, यहाँ पर मैंने ये भी अर्ज़ किया है कि आज की साइंस को तो बहुत ही ज़्यादा इथिकल कंसिड्रेशन पे काम करना पड़ेगा, मल्टी लेयर्ड अनबायस्ड इथिकल स्क्रीनिंग और मॉनिटरिंग होनी चाहिए, इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए मल्टी लेयर, हर हर लम्हे, हर हर घड़ी, हर हर जगह एक्सपेरिमेंट। हम कोई प्रोजेक्ट लेते हैं उस वक्त भी सोचें कि इस प्रोजेक्ट ठीक है कि नहीं है, उसके बाद हम डिज़ाइन करें, साइंटिस्ट डिज़ाइन करता है एक्सपेरिमेंट, तो कैसे डिज़ाइन करें उसमें भी हर वक्त कंसिडरेशन करें इथिक्स का, इथिकल कंसिडरेशन। फिर वो एक्सपेरिमेंट करता है, वो बच्चे करते हैं, उसके उसको किस तरीके से देखेगा। हाँ, आजकल आप जानते हैं खूब पब्लिकेशन हो रहे हैं और सब के सब कुकिंग हो रहा है, हैं हमें मालूम है सब चीज़ें, साइंस के मैदान में हम लोग जानते हैं और खूब पकड़े भी जाते हैं लोग, इसलिए कि वो आंसरेबल अपने को नहीं समझते और कहते हैं निकल जाएंगे हम, बच जाएंगे, जैसे और चीज़ों में बच जाते हैं। इससे आगे बढ़ना है हमें, असली अखलाक और असली मॉरलिटी की तरफ हमें जाना है। इस सिलसिले में मैंने जो बातें कही हैं कि कुछ साइंस की इस्लाह में हम ऐसे करें कि वो अकली वजूद भी रखता है इंसान, अखलाकी वजूद भी रखता है, और अपने अमल का वो अपने खालिक और मालिक के हुजूर जवाबदेह है, इसका ख्याल हो, इस तरीके से कोई बात आनी चाहिए। और वो जो कुछ भी मसाई और तहकीकात अंजाम देता है उसमें मतलूबा कुरानी अकदार पर अमल पैरा होना चाहिए, क्योंकि कुरान ने कहा है कि इन समा वल बसरा वल फुआद कुल उलाइक कान अनहु मसूला, तो ख़ास तौर से इसी तरफ इशारा किया है, हमारे कान, हमारे आँख और हमारे ये रीजनिंग पावर पर, ये ख़ास तौर से अल्लाह ताला कह रहा है कि जवाब दे है इंसान। तो साइंटिफिक एक्टिविटी में इसकी तरफ तवज्जो हमें रखनी पड़ेगी। तो पहली चीज़ इस तरफ तवज्जो दिलानी है। दूसरी चीज़ ये है कि इस दुनिया में उस हर चीज़ का उस पर हक है, अगर उसने उनका पूरा हक अदा नहीं किया तो दुनिया में अल्लाह के कानून फितरत से नहीं बचेगा और आखिरत में जारी कानून अखलाक से नहीं बचेगा। फिर एक चीज़ ये है कि और ये यही चीज़ है जिसकी वजह से ये सारा आपका ग्लोबल वो आपके वो मिला है, हमें क्राइसिस हुआ है, इन्वायरमेंटल क्राइसिस हैं, कितना अच्छा। तो इस तरीके से हमने बताया कि वो नेचर से रकीब का दुश्मनी का नहीं होना चाहिए रिश्ता उसका, बल्कि उसका रफीक का रिश्ता होना चाहिए। और इकोलॉजिकल बैलेंस का जो है दुनिया में आजकल जो है गलगला आया है उसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए, और ऐसी क्लोनिंग नहीं होनी चाहिए, ऐसी दुनिया की तब्दीली नहीं होनी चाहिए जिससे इंसानी मसाइल पैदा हो जाए। उसकी वजह यह है कि हमने तस्वीर कायनात को गलत मीनिंग दिए हैं। मैं इसका मौका नहीं है, अगर मुझसे पूछेंगे बताऊंगा मैं कि तस्वीर कायनात में कुरान पाक सखर लकुम कहता है, हमसे नहीं कहता कि तुम मुसखर करते हो, बल्कि अल्लाह ताला हमारे लिए मुसखर करता है चीज़ों को, खिदमत में लगाता है हमारे लिए। तो हमें अल्लाह उसकी खिदमत में, इंसानों की खिदमत में, कायनात के लिए उसके इस्तेमाल करना होगा उस तरीके से जैसे हमारा रब चाहेगा। तो क्लोनिंग का मतलब तो यह है कि हम अल्लाह के रकीब हो गए, अल्लाह के हरीफ हो गए, जो अल्लाह ताला ने बनाया वो हम बनाना चाह रहे हैं, है नहीं। और हम समझते हैं कि हमारी मैन मेड थिंग जो है ज़्यादा अच्छी है बनिस्बत खुदा की गॉड मेड थिंग के, ये सोचे, ये है आपस में हमारा रकाबत का मामला, इससे नुकसान हुआ है हमारा। फिर मैंने उसके बाद जो है साइंटिफिक सिलेबाई में भी बताया है क्या क्या हमें करना है, ये सब आप इसमें देख लीजिएगा। लेकिन आखिर में ये कह रहे हैं, मेरे पास वक्त ख़त्म है, तो मैंने कुरान और साइंस में ताबुन बहान के कुछ ज़राए बताए हैं कि उसमें साइंटिस्ट के का रोल, इशात कुरान में कुछ हम जो कर सकते हैं वो हमने कुछ देखा है। तो मैं आपके सामने तीन पॉइंट पढ़ूंगा, वो नेचुरल साइंस के ताल्लुक से हैं और फिर एक सोशल साइंस के ताल्लुक से। तो साइंसी उलूम के इर्तिका और साइंसी इनकशाफात की मदद से खालिक कायनात की कुदरत, रुबूबियत, रहमत और हिकमत की निशानियों पर और कुरान मजीद की हकानियत पर और अल्लाह ताला पर ईमान में तकवियत हासिल करने में मदद ले सकते हैं। अल्लामा रशीद रज़ा मौलाना मौदूदी सैयद कुतुब शहीद ने इन उमूर से मदद ली है और बाकी लोग भी कुछ कर रहे हैं इसमें काम।
दूसरा है कुरानी बयानात और साइंसी इंकशाफात में हम आहंगी की मिसालों से, जैसे कि जिक्र किया गया अभी, बहुत अहम आंग हैं, बहुत सी बातें जो कुरान कहता है वो साइंस भी कह रही है, तो वो मगरबी तालीम याफ्ता लोगों में हम रफा शक उनके ज़रिए कर सकते हैं और दावत हक की गरज से उनके सामने कुरान पाक को, उसकी हकानियत को ला सकते हैं। उसमें कुछ आयतें मैंने दे दी हैं, और फिर उन कुरानी इशारों को तलबा और मुहक्किकीन के सामने लाया जाए जो किसी तरह साइंसी तहकीकात के लिए मुहर्रिक फराहम करते हैं, और उसके लिए वायत हमारे साथी हमारे भाई ने कहा सनुरी हिमायात ना फिलाफा की वफी अनफुसी हत्ता या तबय्यन लहुम अन्नहु अल हक, यानी कुछ ऐसे रिसर्चेज धीरे धीरे सामने आएंगे, उसमें बहुत से मतलब वो उसका मैदान बहुत दूर का है लेकिन एक साइंसी मैदान एक है सिर्फ, यानी उसके लिए तो पूरी कायनात खुली हुई है, अल्लाह ताला उसमें हकीकत को खोलेगा अपने कुरान पाक की हकानियत को, उसमें एक साइंस का एक छोटा सा शोबा है, उसमें भी अल्लाह ताला उसके ज़रिए से हमारे लिए रास्ते खोलता है और उसकी तरफ हमें तवज्जो देनी चाहिए। अच्छा, उसके बाद मैंने एक सोशल साइंसेस की बात भी थोड़ी सी कह दी है कि बाद ऐसे मसाइल भी हैं जिन पर कलामी बहसें होती रही हैं, मगर तबीयती साइंस के साथ असरी सोशल साइंसेस में उन पर मज़ीद बहस की ज़रूरत है। मसलन सद्दुल्कर्नैन, याजूज व माजूज, अक़वाम बाइदा, कौम सबा, सहली लारिम के आसारियात, असाब कैफ से मुतालिक जुग्राफियाई और तारीखी मबाहिस, इल्म मंतिकुत तैर, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हवा पानी पर तफ़सीर का मफहूम, इल्म लदुन्नी, इल्म मिनल किताब के दायराकार वगैरह पर उलूम जदीद की रोशनी में गौर व फ़िक्र की ज़रूरत है। और इसमें जो है, इसमें आगे बात कानून फितरत, कानून अखलाक का मौजदा, तो अदाब इलाही से क्या ताल्लुक़ है, और तमाम चीज़ों पर उसमें भी सोशल साइंटिस्ट को भी हम साथ में रखेंगे और साइंटिस्ट को भी उसके ज़रिए से किसी एक नतीजे पर पहुंचने की कोशिश करना करेंगे। अब कुरान पाक में बहुत सी आयतें हैं, अब एक साइंस का स्टूडेंट पढ़ता है कुरान पाक को, इस पर सिंपल सी बात बताना चाह रहा था, पढ़ता है वो, अगर थोड़ी सी उसको अरबी की भी शुद्ध-बुद्ध है तो वो इस आयत को पढ़ रहा है, हत्ता इज़ा अतौ अला वादिन नमली कालत नमलतुन या अय्युहन नमलु उदख़ुलू मसाकिनकुम ला यहतमन्नकुम सुलेमानु व जुनूदुहु व हुम ला यशुरून। यहाँ पर कालत नमलतुन या अय्युहन नमलु, अब मैं साइंस का स्टूडेंट हूँ, अरबी इतनी छोटी सी शुद्ध-बुद्ध है मुझे कि मैं समझ रहा हूँ कि कालत मुअन्नस का सिगे के साथ आई बात, और वो बात जो कर रही है चूटी, मुअन्नस चूटी, अय्युहन नमल वो न्यूट्रल जेंडर या आप कहेंगे आपके आपके मैस्कुलिन जेंडर में बात, उन लोगों से बात कर रही है। मालूम हुआ आज के एंटेमोलॉजी से कि मलका चूटी जो है वो हुक्मरानी करती है, वो हुक्म देती है, हमारा इत्मीनान कल बढ़ता है इससे, हम गैरों के सामने बात कह सकते हैं, सुकून मिलता है, हकानियत कुरान की हकानियत का एक सबूत मिलता है, इस किस्म की चीज़ें कुछ बहुत सी मिल जाती हैं कुरान में हमें, और बहुत सी कुरान पाक की आयात हमें मालूम है, तो जिसका मैं जिक्र नहीं करता। मैं कुछ कह रहा हूँ, कुछ चीज़ें ऐसी थी जो आज से यानी 1400 साल पहले कुछ पता नहीं थी, जाहिर है बल्कि 200 साल पहले तक भी पता नहीं थी, आज पता चली, कुछ चीज़ें ऐसी हैं आज भी पता नहीं चली हैं। मैं तीन एस्पेक्ट पे देता हूँ। अब जैसे जैसे फिरौन का मामला था कि फिरौन के जिस्म को जो है अल्लाह ताला ने कहा कि अल्यौमा नुनज्जीका बिबदनिका लितकूना लिमन खल्फका आया, हम तेरे जिस्म को जो है वो प्रोटेक्ट कर देंगे, महफूज कर देंगे ताकि लोगों के आगे आने वाले के तू निशानी बन जाए। अब वो तो ममी में रखा हुआ था, वो तो पैरामिड में था, लेकिन आज से 150-200 साल पहले मारिस बुकाए जब अंदर गया, उसने देखा तो उसने कहा अरे ये तो ये चीज़ है, और उससे जो है वो ईमान ले आए, आपको पता है। तो उससे मालूम हुआ, इतने दोनों बात कुरान की हकानियत सामने आई। ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं ऐसी कुरान पाक, उन आयतों को भी हमें देखना होता है। ऐसी बस समा बनैना हा बैदी मुन्ना लमू से उन पर लोग बात करते हैं, मुँह से उनकी तफसीर जो है उसमें सकत के माने भी हैं, वुसत के माने भी हैं, आजकल एक्सपेंडिंग यूनिवर्स भी है, एक्सिलेटिंग यूनिवर्स भी है, ऑसिलेटिंग यूनिवर्स भी है, अब सारी की सारी चीज़ों का अकोमोडेट कर देता है कुरान। मैं ये कहना चाह रहा था, ऐसा ऐसे वर्ड्स हैं इसके अंदर, ऐसी तरकीब है कुरान पाक अल्फाज की कि ये मौजदा है, ये साइंस से मौजदा नहीं, अदबी मौजदा तो है ही है लेकिन साइंस से मौजदा भी है ये। अब खुलासा, अच्छा ठीक है, तो खुलासे थे गिर्द पेश और माहौलियात के हवाले से कुरान साइंस के माबैन तआवुन की राहें भी मैंने बताई हैं कुछ, और उसके बाद जो है
कुछ आयतें मैंने ली हैं, उन आयतों के ज़रिए से मैं अर्ज करना चाह रहा था कि उन आयतों को लेकर हम रिसर्चेस करें, वो महर्रिक फराहम करते हैं। एक आयत ये ली थी कि कुल्ला इंसानिन अल्ज़मनाहु तायरहु फ़ी उनुक़ व नुख़रिजु लहू यौमल क़ियामति किताबन यल्क़ाहु मंसूरा इक़्रा किताबक कफ़ा बिनफ़्सिकल यौम अलैका हसीबा। मैं एक बायोलॉजी का साइंस का तालिबे इल्म हूँ और थोड़ा सा मैंने न्यूरोलॉजी से भी ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं मुझे मालूम है किस तरीके से जो है डीएनए का भी मेरा मैं शुरू रखता हूँ, मैं जेनेटिक्स का भी आदमी हूँ। तो मुझे ये लगता है कि अल्लाह ताला ने उसके गले में उसके करतूत का पूरा रिकॉर्ड लगा दिया है, तायराहू फी उनके गले में, गर्दन में डाल दिया है। कहा कि देखो तू पढ़, इसको तेरे सामने खोल दिया गया, इकरा किताबक पढ़, तू खुद पढ़, कफा बिनफ्सिकल यौम अलैका हसीबा, तू काफ़ी है। इसका मतलब यह एक दिन ऐसा आने वाला है कि वो खुद पढ़ लेगा। अरे वो तो जब पढ़ेगा, मैं तो कह रही हूँ दुनिया में आज साइंटिफिक रिसर्चेस के ज़रिए मैं पहुँच जाऊँगा इंशाल्लाह। जी हाँ, मैं कह रहा हूँ पहुँच जाऊँगा। आज मॉलिकुलर चिप्स ऐसी हैं, ऐसी बन गई हैं जो काम कर रही हैं, और इसके अलावा जो है साइंस के मैदान में इतनी रिसर्चेज आगे बढ़ रही हैं कि हमें, मुझे कुछ शक नहीं है कि स्टेम रीजन में शायद यहाँ पर कोई ऐसी मेमोरी में अल्लाह ताला ने कोई चीज़ रखी है जो पूरा महफूज किया हुआ है हमारे रिकॉर्ड्स का। और महफूज तो होता ही, अब भी होता है, ऐसी कोई बात नहीं है। हम उसको रिट्रीव कैसे करें, इसका मसला है। तो मॉलिक्यूलर चिप्स, कंप्यूटेशनल चिप्स इम्प्लांट करना आज का ज़माना है, अल्लाह ताला उसके सामने रख देगा, ये उसका मामला है। ऐसी रिसर्चेज हम कुछ करें और लोगों से बताएं कि इंशाल्लाह इस पर आगे बढ़ने से कुरान पाक की राह में, इशाअत की राह में कुछ काम हमारे बढ़ेंगे। तो इंशाल्लाह ताला एक ज़माना ऐसा आएगा कि हम लोग मुस्लिम साइंटिस्ट जो है अल्लाह की किताब को पर ऐसा इत्मीनान और यकीन कर सकेंगे कि वाह सुभान अल्लाह मेरे रब, तूने जो बात कही ये तो मेरे सामने है, मेरे सब्जेक्ट ने बता दिया, मेरा सब्जेक्ट भी यही कह रहा है। देखिए मैं ये बात आपके सामने ये कहना चाहता हूँ, जो जिस सब्जेक्ट का माहिर है अपने सब्जेक्ट में वो गौर फिक्र करे और ये सोचे कि कुरान पाक की खिदमत के लिए वो क्या कर सकता है। ये मैं आपके सामने ये मैसेज देना चाह रहा हूँ, पैगाम देना चाह रहा हूँ, हर शख्स जो जहाँ पर किसी भी सब्जेक्ट का जो इस तालिबे इल्म है वो उसको कुरान पाक की खिदमत में कैसे लगाएगा ये सोचे। अल्लाह रब्बे करीम से मेरी दुआ है कि मुझे और आप लोगों को इस कुरान पाक की खिदमत में लेने का अल्लाह मुझे किसी तरीके की खिदमत में ले ले, हम अल्लाह का उसको अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले और अल्लाह ताला जो है हमारे अंदर जो खामियां हैं उनको दूर कर दे और हमारी जो साइंस जो जन्नत गुमगश्ता थी, जो भूली हुई थी, जो अच्छी बहुत साइंस थी, अल्लाह ताला दोबारा से उसी साइंस को रिवाइव करने की हमें तौफीक दे दे। अल्लाह ताला हमारे अंदर वो खूबियाँ पैदा कर दे कि हम दूसरे लोग जो हैं ने कुरान के करीब भी आएँ और हमारे बच्चे साइंस से मोहब्बत करने लगें, असली साइंस से मोहब्बत, वो साइंस जो हमारे बुजुर्गों ने असलाफ ने की थी। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, तुब अलैना इन्नका अंतत तवाबुर रहीम। मैं प्रोग्राम में थोड़ी सी ताखिर के लिए आप सबसे माजरत खा हूँ। एक्चुअली कलीदी खुतबा ही पूरे प्रोग्राम का, पूरे सेमिनार का रुख मुतय्यन करता है। मौजू इतना अहम है, उसके इतने डायमेंशंस हैं कि एक मुख्तसर से नशिस्त में उसको समेटना दरिया को कूजे में बंद करने के मतरादिफ होगा। बहरहाल मसूद साहब का खुतबा कुछ तकसीम हुआ है, ये इदारे की वेबसाइट पर भी अवेलेबल होगा और इंशाल्लाह ये पूरा जब छपेगा तो आप तक पहुँच जाएगा, तो आप इससे पूरी तरह इस्तेफादा कर सकते हैं। अब बिला किसी ताखीर के मैं अमीर जमात से सादुल्लाह हुसैनी साहब दरख्वास्त करूँगा कि तशरीफ़ लाएँ और अपना सदारती खुतबा पेश करें। بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ سیمینار کے سرپرست اور ادارہ تحقیق و تصنیف اسلامی کے صدر مولانا سید جلال الدین عمری صاحب، معزز مہمانان گرامی،
इदारे के सेक्रेटरी और सेमिनार के मेज़बान और मुंतज़मीन और मोहतरम शुरका भाइयों और बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत ही अहम मौजू पर इदारे की जानिब से नहायत अहम सेमिनार मुनाकिद किया जा रहा है और बहुत कीमती तकारीर और मकाले अभी हम सब ने उनसे इस्तेफादा किया है। तो साइंस या उलूम अक्लिया और अल्लाह के कलाम में तताबुक या तारुस, कोहरेंस या इनकोहरेंस, ये बहस सदियों पुरानी बहस है। इमाम गजाली ने यह बात बतौर उसूल बयान की है कि ला मानदा बैन शरअल मनकूल वल हक्कल माकूल, के मनकूला शरीयत और सरीह माकूल बात में कोई तसादुम नहीं हो सकता। इब्न तैमिया ने यही बात अपनी किताब दरु तारुस अल अक्ल वल नक्ल में साबित की है, बल्कि इस किताब का एक और उन्वान मुआफ़िकतु सहील मनकूल लिसरीहिल माकूल, ये उन्वान भी मौजूद है। तो इस किताब के उन्वान ही से इब्न तैमिया का मौक़िफ़ मालूम होता है, यानी अगर नुसूस से सही बात नकल की जाए तो उसमें और ऐसी बात में जो सरीह दलाइल से साबित हो लाजमन मुआफ़िकत होगी। इमाम तैमिया ने एक बड़ा अहम इस्तदलाल इस हकीकत का हवाला देकर किया है कि इस बात पर अहले इल्म में इत्तेफाक है कि दो कतई अकली दलीलें एक दूसरे से मुतजाद नहीं हो सकती। अगर कहीं टकराव है तो इसका मतलब यही लिया जाता है कि दोनों में से एक बात यह कतई नहीं होगी, बात को समझने में कहीं अक्ल से गलती हुई होगी। तो इसी सूरत हाल का इतलाक वो अकली और नकली दलाइल के दरमियान मुवाजने पर भी करते हैं कि अगर अकली दलील या मौजूदा सेमिनार के हवाले से साइंटिफिक दलील में और कुरान और सुन्नत में कहीं तजाद नज़र आता है तो या तो अकली दलील कतई नहीं होगी, जन्नी होगी, या फिर कुरान और सुन्नत को समझने में कोई गलती हुई होगी। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी अहम बात है और इससे साइंस और कुरान की बहसों को समझने में बड़ी रोशनी मिलती है। इस बात का सही शऊर ना हो तो उससे वो बहुत सी उलझनें पैदा होती हैं जो हमारे दौर में हमको नज़र आती हैं। अभी आपने जदीद साइंस का पस मंज़र इस पर प्रोफेसर मसूद साहब की बातें सुनी कि इस मखसूस पस मंज़र ने यूरोप में अहले मज़हब और अहले साइंस को दो अलग अलग जमातों में तकसीम कर दिया। अहले मज़हब की हर बात, ख़्वा वो कतई बात हो ख़्वा उनका गुमान हो, उसे मज़हब की बात समझा जाने लगा और अहले साइंस की हर बात को साइंस की बात समझ लिया गया। इसका नतीजा ये निकला कि साइंस के नाम पर जो उलूम वजूद में आए उनमें ठोस साइंसी हकायक के साथ साथ साइंसी नज़रियात और साइंसी मफरूज़े अजम्पशंस ये गड़मड़ हो गए। आम लोगों के दरमियान उनकी तफरीक दुश्वार हो गई और उन तक साइंस के नाम पर जो चीज़ पहुंची वो इन सब चीज़ों का मलगोबा थी। इसमें पहली चीज़ बेशक कतई थी लेकिन बाकी दो चीज़ें जन्नी थी। इन्हीं जन्नी बातों को लेकर ओरिएंटलिस्ट ने, मुस्तशरिकीन ने इस्लाम पर शदीद एतराज़ात किए और इन एतराज़ात के जवाब में इनके रद्दअमल में मुसलमान अहले इल्म की चार अलग अलग जमातें वजूद में आईं। मैं ये थोड़ा सा जायज़ा पेश करना चाहूँगा, इससे इस पूरी बहस को समझने में इंशाअल्लाह मदद मिलेगी। पहला रुझान मुतजद्दीदीन मॉडर्निस्ट का रुझान है। ये वो गिरोह था जो साइंस के नाम पर हर तरह के रद्ब व याबिस से हद दर्जे मरूब था। साइंटिफिक फैक्ट्स के साथ साथ नज़रियात और मफरूज़ात को भी उसने कबूल कर लिया और नज़रियात और मफरूज़ात की संजीदा तनकीह के बजाय उन्होंने कुरान और सुन्नत की नई तावीलें शुरू कर दी और कुरानी मतन की खींच तान कर दूर असकार तावीलात, मौजज़ात का इनकार और मज़ाहिर क़यामत की साइंसी तौजीह की अजीब व गरीब कोशिशें, ये सब इस मकतब फ़िक्र की अलामतें। दिलचस्प बात यह है कि इस ग्रोह की नुमाइंदा शख्सियात में शायद ही कोई था जिसने रास साइंस का इल्म हासिल किया था। ये ज़्यादातर शोरा और अदीब थे या रिवायती मशरक़ी उलूम के तालीम याफ्ता लोग या फिर बरतानवी हुकूमतों के मुलाजमीन या मुस्तशरिकीन के शागिर्द
जिनकी साइंसी मालूमात रास्त साइंसी उलूम से कस्ब फैज का नतीजा नहीं बल्कि मगरबी अदब व फलसफे की बिलवास्ता दैन थी। आज भी इस रुझान के हामिलीन साइंस और साइंसी ख्यालात की हद से ज़्यादा मरूबियत में मुतअद्दिद आयात और कुरानी अल्फाज व इस्तिलाहात की अजीब व गरीब तशरीहात करने लगते हैं। मसलन जिन्नात का मतलब वायरस व बैक्टीरिया, सब समावात का मतलब सात सैारे, यकज़िफूना बिलगैबी मिन मकानिम बईद का मतलब टेलीफोन या इंटरनेट, दाबतम मिनल अर्ज का मतलब सैटेलाइट वगैरह वगैरह। इस वक्त हमारे मुल्क में कदीम मजहबी असातीर से साइंस और अक्सरी टेक्नोलॉजी इम्पोर्ट करने की दाएं बाजू के अनासिर की जो कोशिशें हैं वो मजाक का मौजू बनी हुई हैं, तो हमारी जो दूरअसकार तावीलात हैं वो भी इनसे बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं हैं। इस तरह की ताबीरात फहम कुरान को मुतासिर करती हैं और उनसे साइंसी हकाइक को इस्लाम के हक़ में दलील बनाने का वो मकसद भी हासिल नहीं हो सकता जो इन हजरात के पेश नज़र है। इन अजीब व गरीब तशरीहात से अवाम तो मुतासिर हो सकते हैं, साइंस का कोई संजीदा तालिब इल्म मुतासिर नहीं हो सकता, बल्कि ऐसे दलाइल की सतहियत उसे मजहबी अकीदों से और ज़्यादा मुतवहिश करने का ज़रिया बन सकती है खुदा न खास्ता। इसके बिल्कुल अपोज़िट में दूसरा रुझान मुकम्मल इस्तेदाद का रिजेक्शन का रुझान है। इन हजरात ने जदीद तहकीकात और इक्तशाफात को इस्लामी इल्म व फिक्र के इर्तिका में एक ज़रिए के तौर पर इख्तियार करना ही ज़रूरी नहीं समझा और ये समझा कि सलफ़े सालेहीन का फ़हम और उनके फ़राहम करदा वसाइल ये दीन को समझने के लिए काफ़ी, अब किसी नए इल्म या वसीले की कोई एहतियाज नहीं है, बल्कि नए उलूम असलन इस्लाम के हरीफ हैं जिनका मुकाबला व इब्ताल मतलूब है। उनकी सबसे बड़ी दलील यह है कि साइंसी तहकीकात के नताइज मुसलसल बदलते रहते हैं, आज किसी बात को हकीकत मानकर उसे दलील बनाया जाए तो कल वो गलत भी साबित हो सकती है, इससे कुरान की सदाकत मशकूक हो सकती है। इन दो रुझानात के दरमियान दो कदरे मोतदिल रुझान हैं। मैं तीसरे रुझान की बात छोड़ता हूँ, चौथे रुझान पर आता हूँ। चौथा रुझान एतदाल पसंदों का रुझान है, जिसकी अलामत के तौर पर सैयद कुतुब, हसनुल बन्ना, अब्दुल्ला दरास वगैरह जैसे हजरात के नाम लिए जा सकते हैं। इन हजरात ने कुरान के फहम और तफसीर में साइंस के इस्तेमाल को मुस्तरद नहीं किया, लेकिन उसकी कुछ हदें मुकर्रर की। पहली हद ये कि कुरान के वही मतालिब लिए जाएंगे जो सियाक व सबाक, कुरानी अल्फाज के मारूफ मानों और तफसीर के मुसलमा उसूलों से मुतसादिम ना हो, यह गोया पहला उसूल है। और दूसरा उसूल ये कि फहम कुरान में सिर्फ कतई साइंसी हकाइक का इस्तेमाल होगा, साइंसी नज़रियात या मफरूज़ों का इस्तेमाल नहीं होगा। हमारे ख्याल में यही चौथा रुझान इंतहाई माकूल रुझान है। ऊपर इमाम इब्न तैमिया और इमाम गज़ाली के हवालों से जिन उसूलों का हमने जिक्र किया है उससे भी ये गोया रुझान हम आहंग है। साइंसी तहकीकात ने कुरानी एजाज का एक बिल्कुल नया शोबा यानी कुरान के साइंसी एजाज का शोबा वाक किया है, ये हकीकत है, लेकिन मस्कूरा उसूलों की सख्ती से पाबंदी करते हुए ही इस शोबे में काम को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। कायनात के राजों से जैसे जैसे पर्दा उठेगा खालिक कायनात के कलाम के नए मानी भी ज़रूर आशकारा होंगे। इन मानों की खोज फहम कुरान की यकीनन ज़रूरत है और ये भी ज़रूरी है कि इंसान के सामने जो नए हकायक मुनकशिफ हो रहे हैं उनको कुरान के कलाम इलाही होने की दलील के तौर पर जहाँ भी इस्तेमाल किया जा सकता हो वहाँ ज़रूर इस्तेमाल किया जाए, लेकिन ये काम इफ़रात व तफरीज से उस वक्त पाक होगा जब उसमें दो शर्तें पाई जाएं। सबसे पहली शर्त तो ये कि इस काम के लिए वो लोग आगे बढ़ें जो कुरान, उसके मिजाज, उसके पैगाम और उसकी रूह को अच्छी तरह समझते हों और साइंस के मुतालिका शोबे का भी रास्त इल्म रखते हों। जो लोग रास्त साइंस के तालिब इल्म होंगे वो साइंसी हकायक, साइंसी नज़रियात और साइंसी मफरूज़ों में फ़र्क कर सकेंगे, मरूबियत के बग़ैर खुद साइंस की अंदरूनी कमज़ोरियों का भी शऊर रखेंगे और ज़्यादा बालिग नज़री के साथ
इस बहस को आगे बढ़ा सकेंगे। असल मियार वही है जो इमाम तैमिया ने दिया है, यानी दलील कतई अकली और दलील कतई नकली में कोई टकराव नहीं हो सकता। अगर टकराव है तो दलील अकली जन्नी होगी या दलील नकली जन्नी होगी। इसलिए यह देखना ज़रूरी है कि दलील अकली यानी साइंस की कौन सी बातें कतई हैं यानी साइंसी हकायक हैं और कौन सी बातें जन्नी यानी महज मफरूज़े या नज़रियात हैं। और इसी तरह यह देखना भी ज़रूरी है, दूसरी तरफ मैं ये बात भी अर्ज़ करूँगा कि यह देखना भी ज़रूरी है कि दलील नकली यानी कुरान और हदीस की कौन सी बातें कतई हैं जिनमें दूसरे मानों की कोई गुंजाइश नहीं है और कौन सी बातें जन्नी हैं यानी महज कुरान और सुन्नत की इंसानी तशरीहात और ताबीरात हैं जिन्हें चैलेंज किया जा सकता है और जिनकी नई ताबीरात का इम्कान बाकी है मगर लुगत और इजमा वगैरह इन सब दायरे के अंदर। तो ये एक पहलू है, और भी तफसीलात हैं, मैं इंशाल्लाह बाद में ये पेपर दे दूंगा, आप मुलाहजा फरमाएं। लेकिन और तफसीलात को थोड़ा सा रोक कर मैं एक दूसरे पहलू पर बात करना चाहूँगा कि मेरी नाकिस तजवीज़ ये भी है कि साइंस और कुरान की बहस को इस सेमिनार में भी और आइंदा भी सिर्फ एजाज़ कुरान की बहस तक या कुरान की साइंसी तफसीर की बहस तक महदूद नहीं होना चाहिए। साइंस की रोशनी में कुरान को देखने से ज़्यादा अहम काम यह है कि साइंसी तहकीकात के लिए कुरान से रोशनी और रहनुमाई हासिल की जाए और कुरान की रोशनी में साइंस और टेक्नोलॉजी के तरीक़ेकार मेथडोलॉजी और कदरों की एथिक्स की बहस को आगे बढ़ाया जाए। इसमें कोई शुबा नहीं है और इसका इतराफ़ साइंसी तारीख के मोतबर माहरीन ने भी किया है कि जदीद साइंस अपने इर्तका के लिए कुरान मजीद की मरहून मिन्नत है। कुरान की तालीमात ने तहकीक और इक्तशाफ की नई रिवायतों को परवान चढ़ाया है जिसके नतीजे में अरब साइंस या जिसे कहते हैं इस्लामिक गोल्डन एज वो ज़हूर पज़ीर हुआ। ये कैसे ज़हूर पज़ीर हुआ, तीन तरीक़े उसमें बड़ी अहमियत के हामिल हैं और मेरा ख़्याल ये है कि आज मुसलमान साइंसदानों का उनके गौर व फिक्र का असल मौजू इन तरीक़ों का अहिया और इन तरीक़ों को उम्मत में दोबारा ज़िंदा करना ये होना चाहिए। सबसे पहला तरीक़ा तो ये कि कुरान मजीद ने गौर व फिक्र के अमल की हिम्मत अफजाई की है, कायनात और मज़ाहिरे कायनात को अल्लाह की निशानी करार दिया है, कसरत से मज़ाहिरे कायनात को ज़ेर बहस लाया है। यहाँ ये आयत कई मुकर्ररीन ने कोट की और हमारी निशिस्त का आगाज़ भी इसकी तिलावत से हुआ, अल्लज़ीना यस्कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदा। तो आप देखिए कि इसमें अल्लाह ताला ने अहले ज़िक्र की ये निशानी बताई है कि वो जिस तरह क़ियाम और क़ुऊद में अल्लाह को याद करते हैं उसी तरह अल्लाह की खल्क में गौर व तदब्बुर करते हैं। मज़ाहिरे कायनात पर से सरसरी गुजर जाना और उन पर तवज्जो न देना और गौर न करना यह कुरान के नज़दीक एक नापसंदीदा अमल है। वकाइम मिन आयतिन फिस समावाति वल अर्ज़ यमुर्रून अलैहा वहुम अनहा मुअरिज़ून। तो यह गोया पहला तरीका है गौर व फिक्र के लिए उभारना। दूसरा यह कि कुरान ने कायनात और वसाइले कायनात की तस्खीर व अमानत का नज़रिया पेश किया है। इस हवाले से इंसान की इल्मी तारीख में दो इंतहाएँ हमको नज़र आती हैं। एक तरफ दुनिया के मुख्तलिफ मज़ाहिब ने खुसूसन मुशरकाना तसव्वुरात ने कायनात के तकद्दुस का नज़रिया पेश किया, होलीनेस या सेक्रेटनेस, कायनात की हर चीज़ को मुकद्दस सेक्रेट करार दिया। वहदतुल वजूद जैसे नज़रियात ने भी कायनात और उसके वसाइल को खुदा के वजूद का हिस्सा करार दिया। तो आप देखें कि मुकद्दस चीज़ें ये कभी तहकीक और तफ्तीश का मौजू नहीं बन सकती। मैं किसी चीज़ को मुकद्दस मानूं तो उसे उस पर लेबॉर्ट्री में एक्सपेरिमेंट में नहीं करूंगा। तो इसलिए इन अफकार के नतीजे में रिवायती और मुशरकाना मज़ाहिब के तसव्वुरात के नतीजे में वसाइले कायनात ये इल्मी जुस्तजू का मौजू नहीं बन सके और इंसान की इल्मी व अक्ली तकद्दो फ़लसफियाना और तजरीदी मौजूआत तक एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक तक महदूद रही। ये एक इंतहा रही। दूसरी तरफ जदीद साइंस ने फितरत पर फतह, फितरत को ताबेदार बनाने, सब्जुगेशन ऑफ नेचर या फितरत के मालिक और काबिज़ बनने, मास्टर एंड पजेसर ऑफ नेचर बनने का ख्वाब दिखाया।
इसके नतीजे में तहकीकात तो बहुत हुई लेकिन फितरी वसाइल के बेदर्दाना इस्तेमाल ने माहौलियाती बहरान, इकोलॉजिकल क्राइसिस और दीगर संगीन मसाइल पैदा किए। कुरान ने इन दोनों के दरमियान यह मुतवाजन तसव्वुर दिया कि वसाइल कायनात को अल्लाह ने इंसान के लिए मुसख़र किया है लेकिन इंसान के पास ये अमानत हैं और इनके सिलसिले में खुदा के हुजूर जवाबदही होनी है। यह मुतवाजन तसव्वुर वसाइल कायनात पर तहकीक की हिम्मत अफजाई करता है और उनके सिलसिले में जिम्मेदाराना रवैया, रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर, इसको भी इंश्योर करता है। तो यह गोया दूसरा तरीका है कुरान का। तीसरे ये कि कुरान ने मंतक़े इस्तिक़राई, इंडक्टिव लॉजिक को फ़रोग़ दिया। क्लासिकी इल्मी रिवायात ज़्यादातर अरस्तू की एरिस्टोटेलियन डिडक्टिव लॉजिक या सिलोजिज़म पर मबनी थी। कुरान के तरीक़े इस्तदलाल से मुतासिर होकर जाबिर बिन हयान, अलकिंदी और फिर बू अली सीना जैसे मुसलमान फ़लसफ़ियों ने इंडक्टिव लॉजिक और उसके नतीजे में वो तरीक़े ईजाद किए, एक्सपेरिमेंटल मेथड्स ईजाद किए जिसने साइंस के फ़रोग़ की राहें हमवार की। ये कुरानी अकली रिवायत साइंसी तहकीकात के लिए महमेज़ भी फराहम करती है और उसके लिए एक जुदागाना फ्रेमवर्क भी फराहम करती है। ये फ्रेमवर्क उस साइंटिज़म यानी साइंस का हद से ज़्यादा गलबा या उसका साइंटिफिक मेथड्स पर मुबालगा आमेज़ इसरार उसके तजवीज़ करदा मेथड से बिल्कुल मुख्तलिफ है। इस पर अब जो मॉडर्न साइंटिस्टिक मेथड है उस पर काफ़ी तनकीदें हो रही हैं लेकिन दूसरी तरफ मुख्तलिफ मजहबी रिवायतों बल्कि तोहमात और डॉगमास को मिलाकर जो ट्रांसेंडेंटल नॉलेज या इंट्यूटिव नॉलेज के नारे इस वक्त दुनिया में बुलंद हो रहे हैं तो ये भी साइंस के लिए बहुत ख़तरनाक है। इसी के नतीजे में यही जो विजदानी उलूम जिसे हम कहते हैं या मावराई उलूम के मुख्तलिफ फ़लसफियाना सूफियाना अफकार, तो इसके नतीजे में बहुत सारी स्यूडो साइंसेस, झूठी साइंसेस वजूद में आई हैं और ये साइंस के लिए इस वक्त बहुत बड़ा चैलेंज है। सैयद हुसैन नसर जैसे मुफक्किरीन ने इस हवाले से जो गिरा कदर काम किया है उसने मासिर साइंसी फिक्र पर गहरा असर डाला है लेकिन ख़ुद मुसलमानों के अंदर इस हवाले से कोई संजीदा साइंसी तहरीक पैदा नहीं हो सकी। वही इलाही की रोशनी में आज़ादाना तजुर्बा और तहकीक की जो रिवायत कुरान की रोशनी में इस्लाम के रोशन दौर में वजूद में आई थी उसका अहिया ही जदीद साइंस और कुरान करीम के दरमियान तआवुन और मुताबिकत की असल फ़िज़ा पैदा कर सकता है। हमारे साइंसदानों को एजाज़ कुरानी की दूर असकार तावीलात पर गैर मुतवाजन ज़ोर देने के बजाय, इसका मतलब ये नहीं कि मैं इस कोशिश का मुकम्मल इनकार कर रहा हूँ, यह कोशिश भी ज़रूरी है एक हद के अंदर, मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि गैर मुतवाजन ज़ोर देने के बजाय कि हमारे सारे साइंसदान इसी काम में लग जाएँ, इसके बजाय कुरान की रोशनी में मुख्तलिफ साइंसी उलूम के इर्तका के तरीक़ेकार पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। अब इस बहस का एक पहलू साइंस का इतलाकी पहलू या टेक्नोलॉजी का पहलू है। इस पर मैंने कई बातें लिखी हैं लेकिन वक्त बहुत ज़्यादा हो गया है तो मैं सिर्फ आखिरी का एक पैराग्राफ सुनाकर अपनी बात ख़त्म करता हूँ। हर तहजीब अपने मकासद के हुसूल के लिए इख्तरा व ईजाद की ज़रूरतमंद होती है। किसी भी तहजीब का महल सिर्फ मांगे के चिरागों से रोशन नहीं हो सकता। इस्लामी हदूद में फिल्म साजी, टीवी और इंटरनेट का इस्तेमाल या बायोटेक्नोलॉजी आ गई है, ईजाद हो गई है, तो अब इस्लाम के हदूद में बायोटेक्नोलॉजी का कैसे इस्तेमाल हो, डेटा साइंस आ गया है तो अब उसका इस्लाम की रोशनी में कैसा इस्तेमाल हो, ये सब बहसें यकीनन अहम हैं, ज़रूर करें हम, लेकिन हम ये ना भूलें कि ये सब उस मखसूस तहजीब की पैदावार हैं जो बेमकसद तफरी पर हद से ज़्यादा इसरार करती है, जो सरमायादाराना इस्तेमार के एक मखसूस फिक्री और मफादाती ढांचे में इर्तका पजीर हुई है। जदीद मगरबी तहजीब को इन सब उमूर से जो दिलचस्पी है उसी ने आज की दसियों टेक्नोलॉजीज़ को वजूद बख्शा है। शायद
इसमें से बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ इस्लामी तहजीब के ज़ेर साया वजूद में नहीं आती, लेकिन दूसरा पहलू यह है कि ऐसी बहुत सी टेक्नोलॉजीज़ हो सकती हैं जो इस्लामी तहजीब की ज़रूरत होती, लेकिन चूंकि मुसलमान कई सदियों से टेक्नोलॉजी में पीछे हैं और दुनिया के निज़ाम अकदार पर उनका कंट्रोल नहीं है, इसलिए वो टेक्नोलॉजी सिरे से वजूद में ही नहीं आई। इस्लाम के तहजीबी मकासद उसके अपने तहजीबी ज़राए चाहते हैं, अपने कल्चरल मीन्स चाहते हैं। इन ज़राए की खोज ज़हानत और उपज और इख्तराई सलाहियतों का मतालबा करती है। यह काम वही लोग कर सकते हैं जो इस्लाम के भी मिजाज शनास हों और टेक्नोलॉजी भी जानते हों। ऐसे लोग तकलीद जामित की फ़िज़ा से निकल कर अपनी ज़हनी सलाहियतों को बरूए कार लाएँ तो मेरा ख़्याल ये है कि ऐसी सैकड़ों नई चीज़ें, नए फ़नून और नई टेक्नोलॉजीज़ ईजाद हो सकती हैं जो इस्लाम के तहजीबी मकासद की तकमील करें, इस्लाम के तहजीबी मिजाज से हम आहंग हों। और वो इसलिए वजूद में नहीं आ सकें कि मगरिब का तहजीबी मिजाज और मगरिब की तहजीबी मकासद उसको सूट नहीं करते थे। तो बिलाशुबा ये टेक्नोलॉजी के हवाले से टेक्नोलॉजी और कुरान की बहस का एक बड़ा अहम मौजू होना चाहिए। तो मैंने इस तरह तीन अहम मौजूआत का आज के इस सेमिनार के लिए ज़िक्र किया है। मुझे उम्मीद है कि हमारे बहुत ही मोतबर साइंसदान जो सारी दुनिया से इस सेमिनार में जुड़ रहे हैं वो इन सब पहलुओं से गुफ्तगू करेंगे और इन हवालों से कुछ ठोस उमूर की तरफ पेशरफ्त में इस सेमिनार से मदद मिलेगी। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैर। क़ाबिल इसके कि मैं इदारे के सेक्रेटरी अरशद जमाल नदवी साहब से दरख्वास्त करूँ इजहार तशक्कुर के लिए, ये ऐलान करना चाहता हूँ कि अभी इजहार तशक्कुर के बाद हम लोग नीचे चाय पीने चलेंगे और उसके बाद सारे सेशन नीचे कॉन्फ्रेंस हॉल में इदारे के होंगे। ना ये इनागरल सेशन यहाँ रखा था हमने, वो नीचे हमारा कॉन्फ्रेंस हॉल है और कॉन्फ्रेंस हॉल के ऊपर जो लाइब्रेरी है जिसमें मैंने कहा था कि न सिर्फ इदारे के मुसन्निफीन की किताबें बल्कि कुरान साइंस इस्लाम साइंस के हवाले से जितनी किताबें दस्तयाब हो सकी थी उसकी भी एक नुमाइश वहाँ रखी गई है, आप लोग उसे देख सकते हैं, इस्तेफादा कर सकते हैं। मैं अरशद जमाल नदवी साहब से बहुत ही सब अदब एहतराम से दरख्वास्त करूँगा कि तशरीफ़ लाएँ और शुक्रिया पेश करें। मोहतरम सदर इजलास और अमीर जमात इस्लामी हिंद जनाब सैयद साफतुल्ला हुसैनी साहब, मोहतरम सदर इदारा और साबिक अमीर जमात इस्लामी हिंद मौलाना सैयद जलालुद्दीन उमरी हफ़िज़ुल्लाह, मोहतरम नायब सदर इदारा प्रोफेसर इश्तियाक अहमद जिल्ली साहब, मेहमान खुसूसी जनाब एस अमीनुल हसन साहब, कलीदी ख़तीब जनाब प्रोफेसर सैयद मसूद अहमद साहब, मेहमानान गिरामी, मकाला निगारान, मदु मुकर्ररीन, ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्लाह के फजल व करम से वो दिन आया, दिन गिने जाते थे जिस दिन के लिए। ऐसा मुश्किल और चैलेंज भरा मौजू बहुत कम तवानाइयों और सलाहियतों के साथ इस चैलेंज को कबूल करना ये बड़ा मुश्किल काम था। हर मुश्किल को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसान बनाता है। आज इस पहले कामयाब इजलास के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में सर्वसजूद होने का जी चाहता है कि उसने तौफीक भी बख्शी और कामयाबी भी बख्शी। बिलाशुबा वही हर मुश्किल को आसान बनाने वाला है। हज़रात गिरामी, काम छोटा हो या बड़ा, बज़्म छोटी हो या बड़ी, इसके इनेकाद में बड़ी तवानाइयाँ लगती हैं और तवानाइयाँ भी हर तरह के फ़र्द की लगती हैं। छोटे से छोटा कारकुन और बड़ी सी बड़ी क़ियादत इस मौके पर सबका शुक्रिया अदा करने का चाहता है। इस थीम के तायुन में, इसको आगे बढ़ाने में, इसको निखारने में ख़ास तौर से हमारी जमात की मरकज़ी क़ियादत ने बड़ा फ़आल किरदार अदा किया। आज हम इस पोजीशन में उनकी सरपरस्ती की वजह से हैं कि इतने बड़े मौजू को हमने लिया और अल्लाह का शुक्र है
कि आज उनकी मौजूदगी में ये पेचीदा मौजू ये फिक्र भी क्लियर हुआ। और हमारी दूसरी खुशकिस्मती ये है कि हमारी वो मरकज़ी क़यादत आज स्टेज पर भी जलवा अफरोज़ है। मैं हदीये तशक्कुर पेश करना चाहता हूँ अपनी मरकज़ी क़यादत की खिदमत में, और इस बात पर भी कि इस मौजू को उन्होंने बहुत ही मुख्तसर और अपने जामे खिताब में जिस तरह से क्लियर किया, ये उन्हीं का हिस्सा था, वही कर सकते थे। उम्मीद ये है कि अब बात वाज़े हो गई होगी हम लोगों के दरमियान कि इस थीम के साथ हम क्या चाहते थे। थीम असलन तय हुआ प्रोफेसर सैयद मसूद अहमद साहब के उस मकाले पर जो हमारे पिछले सेमिनार में पेश हुआ था। सेमिनारों में मकाले ऐसे आने चाहिए कि वो अगले सेमिनार का मौजू बन जाए। प्रोफेसर सैयद मसूद साहब की उस थीम को एडॉप्ट किया गया तो मुनासिब समझा गया कि वो मौजू कलीदी खिताब वही पेश फरमाए। वाकया यह है कि उनका जो आज का कलीदी खिताब था वो तो इस सेमिनार के लिए शाह कलीद है, उसका कम हिस्सा आपके सामने आ सका। मैं जो देख सका 38 सफ़े के मकालात में 15 सफ़ा आपके सामने आ सका। आपके सामने वो मकाला है, पूरा मौजूद है। आप में से बहुत से ग्रुप में हमने अभी PDF भी शेयर किया है, आप में से जो लोग चाहेंगे उसकी कापी या उसको PDF भी फराहम करेंगे इंशाल्लाह, वो पढ़ करके आपको और शरह सदर इस सिलसिले में होगा। हमारे इदारे के रुफका, अरकान, कारकुनान, यहाँ तक इस बज़्म को पहचाने में बहुत मेहनत की, बिला शुभा वो भी हमारे बहुत शुक्रिया के मुस्तहिक हैं। और नासुपासी होगी इस मौके पर अगर मैं सेमिनार के कन्वीनर जनाब नसीम अहमद ख़ान साहब की कुर्बानियों का, इखलास का, जाफिशानियों का तस्करा न करूँ। उनके बारे में सब लोग जहाँ जो बैठे हुए हैं जानते हैं उनकी सलाहियतों और उनकी खूबियों और उनके कमालात को भी। बात यह है कि उन्होंने अपनी तमाम तवानाइयाँ और खिदमत यूनिवर्सिटी को दे रखी हैं और यूनिवर्सिटी के बड़े बड़े प्रोग्रामों को और उसकी उसके मनसूबों को कामयाब बनाते हैं। ये हमारी और उनकी दोनों की खुशकिस्मती है कि अल्लाह ने उनसे अपनी किताब की खिदमत ले ली। अल्लाह की किताब की खिदमत के लिए वाकई जिस तरह से दिलो जान निसार करना था नसीम भाई ने वो किया, ये हमारे बस की बात नहीं थी। बैन अल-अक़वामी सतह पर 100 लोगों से तकरीबन कंसर्न करना, उनको मौजूदात देना, उनकी बातों को सुनना, उनको आमादा करना और उनको आज की इस महफिल में ले आना। आज की इस बज़्म में जो मकाला निगारान हैं और जो नाम हैं, आप जानते हैं कि वो नाम बहुत बड़े बड़े हैं, वो हस्तियाँ बहुत अजीम हैं। उनके चंद मिनट का, चंद घंटों का वक्त मिलना बहुत मुश्किल होता है। नसीम भाई के बस में था कि वो उन्होंने लिया, इदारे की किस्मत थी कि उनका कीमती वक्त मिला। अभी इस सेशन में हमने जो कुछ सुना है ये आगाज़ है, इंशाल्लाह अगले सेशन में अभी बहुत कुछ आना बाकी है और अगली जिस जगह हम लोग बैठ करके इंशाल्लाह वो बात सुनेंगे वो और इससे ज़्यादा आरामदेह और पुरफिज़ा होगी। हज़रात, इस तरह के जब हम प्रोग्राम करते हैं, जो इदारा प्रोग्राम करता है उसकी ख्वाहिश ये होती है कि जो लोग नए लोग हमारे इदारे से जुड़े हैं उन तक इदारे का तारुफ पहुँचे और इदारे के खातिम की जिम्मेदारी होती है कि वो तारुफ पहुँचाए। मुझे बहुत खुशी है कि आपके सामने आज वो तारुफ इदारे को कायम करने वाले, इदारे को बढ़ाने में अपनी हड्डियाँ भुलाने वाले खुद मौलाना सैयद जलालुद्दीन उमरी हिफ्ज़ुल्लाह की ज़बान से आपने सुना। अब मुझे उस सिलसिले में और कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, ऐसी मोतबर ज़बान से इदारे का तारुफ सुनकर इदारे के सिलसिले में आपका एतबार और बढ़ा होगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह आपका ताउन भी अब और बढ़ेगा, इंशाल्लाह आपके ताउन से इदारे की खिदमत भी और बढ़ेंगी और अच्छी तरह से बढ़ेंगी। हजरात, ये कलमात तशक्कुर रस्मी एक चीज़ होती है और मिनट दो मिनट में भी ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन मैंने अपने उस्ताद प्रोफेसर इश्तियाक अहमद जिल्ली साहब को 20 मिनट 25 मिनट तक कलमाए तशक्कुर अदा करते सुना है और सही मानों में हक उसी वक्त अदा होता है। ऐसी लर्नेड महफिल देखकर मेरा भी जी चाहता है कि गुफ्तगू दराज करूं, मगर अब आपको और आजमाइश में नहीं डालना चाहता,
आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सब हजरात तशरीफ़ लाए, आपने अपना गिरा कदर ताउन पेश किया। इंशाल्लाह दोनों इजलास में आप इसी तरह से दिलचस्पी लेंगे। और जो हजरात बनफ्स नफीस शरीक नहीं हो सकते, हमारा ये प्रोग्राम हमारे यूट्यूब चैनल ITI अलीगढ़ पर बराह रास्त भी नशर हो रहा है, उससे भी इस्तेफादा कर सकते हैं। और एक गुजारिश ये भी है हजरात कि लाइव नशर होने में एक परेशानी ये है कि पूरी दुनिया हमारी बातों को सुनकर हमारे ऊपर तबसरा करने के लिए, अपनी राय देने के लिए आज़ाद है। हमारे पास तबसरे मौसूल हो रहे हैं, आइंदा जब हम अपनी तजावीज़ मुरतब करेंगे तो इसमें उनका ख्याल रखेंगे। हम ये समझते हैं कि इंशाल्लाह हमारी जो गुफ्तगू होगी हम लोग भी इसका ख्याल रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब। आप लोगों से दरख्वास्त है कि नीचे तशरीफ ले लें और चाय हमारे साथ पिए। अगली नशिस्त में डॉक्टर जावेद जमील साहब जो कर्नाटका से तशरीफ़ लाए हैं, प्रोफेसर यूसुफ मीन साहब, अमीनुल हसन साहब, प्रोफेसर जफर अहसन साहब और मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस से आए नुमाइंदे डॉक्टर SAS नकवी साहब के मकालात हैं।